الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عظیم فضل و احسان ہے کہ آج ہم رمضان المبارک کے پہلے عشرہ سے آخری عشرہ میں داخل ہو چکے ہیں اور آخری عشرہ کی پہلی رات یعنی 21ویں شب جو کہ ممکن ہے لیلۃ القدر ہو اس کو ہم گزار رہے ہیں اور افطار کے بعد تراویح سے ہم فارغ ہو چکے ہیں. بڑے ہمارے دوست احباب اور ساتھیوں کی اصرار کی وجہ سے میں آن لائن آیا ہوں اور بہت سارے لوگ کا مطالبہ تھا کہ آج کی رات جو ہے ایک تو شب قدر بھی ہو سکتی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ مولائے کائنات امیر المؤمنین سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام کی شہادت کی بھی شب ہے, تو ان کی شہادت سے متعلق کچھ واقعات اور شہادت کا واقعہ کیسا ہوا, کیوں ہوا, اس کے اثرات کیا ہوئے, اس پر میں مختصراً گفتگو کروں. چنانچہ میں آپ حضرات سے انشاءاللہ تعالی مختصراً اس عنوان پر گفتگو کروں گا. زیادہ ہم تفصیلات میں نہیں جائیں گے, اختصار سے گفتگو کریں گے اور کوشش کریں گے جلد سے جلد ہم یہ میٹر بیان کر لیں. ایک حدیث شریف ہے, میں چاہتا ہوں کہ اس کو ابتدا میں سنا دوں لیکن اس کی تفصیل میں آگے ختم پر بیان کروں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بدأ الاسلام غریبا وسيعود غریبا فطوبى للغرباء. صحیح مسلم حدیث نمبر 145. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بدأ الاسلام غریبا, اسلام ایز اے سٹرینجر اسٹارٹ ہوا ہے, غریب یعنی انجانا. غریب کا مطلب وہ اردو والا غریب نہیں ہوتا, اردو میں غریب کہتے ہیں جس کے پاس پیسہ نہ ہو اس کو غریب کہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسلام غربت یعنی انجانے پن میں, بیگانہ پن میں اسٹارٹ ہوا ہے, کوئی اس کو جانتا نہیں, کوئی پہچانتا نہیں. جب حق کی بات کی جاتی تھی, بات صحیح ہوتی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ غریب کو اس کا حق ملنا چاہتا تو لوگ دشمنی کرتے تھے, یہ کیسی غلط بات کر رہے ہیں, انصاف کرنا یہ کتنی خطرناک بات ہے, سچ بولو, لوگ کو سمجھ میں نہیں آتا تھا. یعنی جھوٹ اتنا عام تھا کہ جب سچ بولو کہتے تو لوگ بولتے کہ بھائی یہ آدمی کو تو ختم کر دینا چاہیے, آدمی تو سچ بولو کہہ رہا ہے, یہ آدمی تو انصاف کرو کہہ رہا ہے, یہ آدمی سود مت لیو کہہ رہا ہے, یہ آدمی جو ہے بتوں کی پوجا مت کرو کہہ رہا ہے, یعنی بالکل سارے لوگ دشمن ہیں. حالانکہ باتیں اتنی صاف ہے کہ غریب کو اس کا حق ملنا چاہیے, چوری نہیں کرنا چاہیے, انصاف کی بات. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل انصاف کے اور کلیئر صاف باتیں بیان کر رہے ہوتے لیکن لوگ کو تعجب ہوتا اور اختلاف کرتے اور لوگ دشمنی کرتے ہیں اور مخالفت کرتے ہیں بڑی شدت کے ساتھ. تو یہ کیا تھا کہ باتیں سب حق کی تھیں لیکن لوگ کو بڑی عجیب لگتی تھی, تو یہ غربت تھی اسلام کی, اسلام کا انجانہ پن تھا, اسلام کا بیگانہ پن تھا, لوگ انجان تھے, اس سے لوگ انجان تھے, اسلام کا بیگانہ پن یہ بڑی عجیب بات ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرمائیں کہ الاسلام بدا غریبا, اسلام بیگانے پن میں شروع ہوا, وسيعود كما بدا غریبا, پھر اس کے بعد پلٹ کر اسلام دوبارہ ایسے ہی غریب ہو جائے گا, ایسے ہی بیگانہ ہو جائے گا, لوگ اسلام کو پہچانیں گے نہیں. اسلام جیسے شروع ہوا تھا نا, جس وقت اصل اسلام کی بات بیان کی جاتی ہے تو لوگ تعجب سے بیان کرتے تھے, پھر پلٹ کے وہی حالات آ جائیں گے, دوبارہ اصل اسلام کو بیان کرنا مشکل ہو جائے گا. فطوبى للغرباء, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر اسٹرینجر اور انجانے زمانے جن سے بیگانہ ہو, ایسے انجانے لوگ سے کیا کہتے ہیں ان کو مبارک ہو, مبارک ہو انجانے لوگوں کو, اسٹرینجرس کو مبارک ہو جو اس اسلام پر عمل کرتے ہیں جو میں نے لایا ہے. انشاءاللہ تعالی اس کو میں پھر آگے دوبارہ, آپ کہیں گے کہ مولا علی کی شہادت کے موقع پر یہ روایت کیوں پڑھے, میں انشاءاللہ تعالی یہ حدیث شریف کی شرح پھر واقعہ سنانے کی بات کروں گا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اب میں یعنی ہر میں کوشش کروں گا کہ جہاں تک ہو سکے ہر روایت کی میں اصل عربی اور اس کے حوالے وغیرہ کی تفصیل میں نہ جاؤں, واقعہ اس کا بیان کروں. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو بلائے اور بلا کر سوال کرنے لگے, من اشق الاولین, اے علی بتاؤ پہلے والوں میں سب سے زیادہ بدبخت کون ہیں, یعنی سب سے خراب نصیب والا, سب سے زیادہ خراب انسان پہلے والوں میں, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پہلے جتنے امتیں گزری ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی امت, عیسیٰ علیہ السلام کی امت, نوح علیہ السلام کی امت, یہ ساری امتوں میں پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان میں سب سے بدبخت اور خراب انسان کون ہے؟ تو مولا علی نے کہا, عاقر الناقہ, وہ جو حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو جو ذبح کر دیا تھا وہ ہے سب سے زیادہ شقی انسان, سب سے زیادہ بدبخت اور سب سے خراب. تو اس کو اشق الاولین کہتے ہیں, پچھلی ساری امتوں میں سب سے بدترین انسان اور بد نصیب انسان, بدبخت انسان جو گزرا ہے وہ صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ذبح کرنے والا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فمن اشق الآخرین, یہ جو آخری امت ہے, بعد کی آنے والی جو امت ہے قیامت تک, اس کے اندر سب سے بدبخت انسان کون ہے,
सबसे ज़्यादा ख़राब इंसान और बदबخت और बदनसीब, जिसकी क्या कहते हैं, जिसकी नसीब ही ख़राब हो जी, बदबخت इंसान। तो सबसे ज़्यादा बदबخت इंसान कौन है? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सवाल पर मौला अली जवाब देते हैं, अल्लाह व रसूलुहु अलम, अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कातिलुका, ए अली आपको कत्ल करने वाला, ए अली आपको कत्ल करने वाला सबसे बदबخت इंसान होगा। देखिए, अब सारी उम्मतें एक तरफ और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत एक तरफ, सारी उम्मतों में सबसे बदबخت इंसान सालेह अलैहि सलाम के ऊँटनी को ज़बह करने वाला, और उम्मत मुहम्मद या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे बदबخت और सबसे ख़राब इंसान इस दौर में वो होगा हुज़ूर मौला अली अलैहि सलाम को कत्ल करने वाला। ठीक है, तो अशकल, अब ये जो कत्ल होगा वो किस तरह से होगा? और एक हदीस शरीफ में आता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो आपके सर पर वार करेगा और इस तरह से वार करेगा कि इससे इसको भिगा देगा, ऐसे बताते हैं। मुख्तलिफ रिवायात है इसमें, बाज़ जगह अल्फाज है, बाज़ जगह इशारा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इससे, यानी सर पर वार होगा तो उससे खून निकलेगा, ऐसा खून निकलेगा कि दाढ़ी सारे खून में तरबतर हो जाएगी, दाढ़ी खून में भीग जाएगी, तो इस तरह से होगा। अब ये जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दिए हैं, और उसके बाद एक मरतबा ऐसा होता है कि मौला अली थोड़ा सा बीमार हो जाते हैं। एक मरतबा का वाक़या है कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम बीमार हो जाते हैं, और यानी उनकी मरद में जो है थोड़ा सा शिद्दत रहती है, ज़्यादा बीमार हो जाते, काफ़ी ज़्यादा बीमार रहते हैं। तो वहाँ पर जो ये रिवायत इब्ने कथीर में मौजूद है, इब्ने अथीर में, तारीख़ुल कामिल इब्ने अथीर में, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि अली बीमार हुए, मौला अली अलैहिस्सलाम बीमार हो गए, तो मैं उनकी इयादत के लिए गया, मुलाकात करने गया कि भाई बीमार है। तो मैं जब वहाँ पर गया तो देखा वहाँ पर अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों वहाँ पर बैठे हैं। फ़जलस्तु इंदहु, फरमाते हैं अनस रज़ी अल्लाह तआला, मैं भी वहाँ पर बैठ गया। फ़अताहु नबी, कुछ देर के बाद ऐसा हुआ कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर तशरीफ़ लाए, हुज़ूर भी इयादत के लिए तशरीफ़ लाए। तो हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा अर्ज़ किए कि या रसूलल्लाह, ऐसा लगता है कि अली बचने वाले नहीं हैं, यानी बीमारी इतनी शिद्दत में हो गई थी, इतना शदीद अलील हुए थे मौला अली के, उनको अंदाज़ा हुआ कि शायद इनका बचना मुमकिन नहीं है। या नबी अल्लाह, मा नराहु इल्ला मैतन, या रसूलल्लाह हमको लग रहा है कि ये तो गुजर जाएंगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लन यमूत हाज़ल आन, अली ये इस वक्त नहीं मरेगा, वलन यमूत हत्ता यमला गैज़न। ये अल्फाज बड़े अहमियत, यानी हम मैं अक्सर कहता हूँ कि इस उम्मत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, हुज़ूर तो इस उम्मत के नबी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब सारे उम्मत के अफराद को क़यामत तक के जितने अफराद हैं, इन सब अफराद की जब मज़लूमियत निकालेंगे कि सबसे ज़्यादा ज़ुल्म किस पर हुआ, मौला अली अलैहिस्सलाम से ज़्यादा ज़ुल्म किसी पर नहीं हुआ, मौला अली अलैहिस्सलाम पर जितना ज़ुल्म हुआ उतना ज़ुल्म किसी पर भी नहीं हुआ, किसी पर भी नहीं हुआ, सबसे ज़्यादा जुल्म जो है मौला अली पर हुआ। तो हुज़ूर सल्लम फरमाते हैं, लन यमूत हाज़ा हत्ता यमला गैज़न, फरमाते हैं कि ये उस वक्त तक इंतकाल नहीं कर जाएंगे, इस दुनिया से ये उस वक्त तक नहीं जाएंगे जब तक इनको अंदर भर दिया जाएगा तकलीफ़ों से। गैज़ कहते हैं किसी की तकलीफ़ की, कोई यानी तकलीफ़ देने की वजह से जो दिल में हर्ट महसूस होता है, जो तकलीफ़ महसूस होती है, गम रहता है, गुस्सा रहता है जी, गम और गुस्सा जो अंदर रहता है किसी की तकलीफ़ देने की वजह से, जो बिला वजह जो गुस्सा आता है उसको गैज़ नहीं कहते हैं। अगर बाहर से कोई टॉर्चर करे, कोई तकलीफ़ दे, कोई जुल्म करे, कोई गाली दे, कोई ज़्यादती करे, उस वक्त अगर कोई तकलीफ़ दिल में आती है तो उसको कहते हैं गैज़। फरमाते हैं, लन यमूत हत्ता यमला गैज़न, ये उस वक्त तक इंतकाल नहीं करेंगे यहाँ तक इनका मन गम और गैज़ से भर दिया जाएगा, ये मुकम्मल सरापा गम का मुजस्मा बन जाएंगे, इन पर इतना जुल्म होगा कि ये सारे के सारे ऊपर से नीचे तक मजलूम और गमजदा हो जाएंगे, उस वक्त तक इनका इंतकाल नहीं होगा। फिर फरमाते हैं, वलन यमूत इल्ला मक्तूलन, ए अबू बकर उमर सुन लो रज़ी अल्लाह अन्हुमा, ए अबू बकर उमर सुन लो कि अली कत्ल के ज़रिए ही मरेंगे, शहीद किया जाएगा। मौला अली अलैहिस्सलाम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर वाज़ह कर दिए कि उनकी यानी इंतकाल नॉर्मल डेथ नहीं होगी, आम इंतकाल नहीं होगा, बल्कि उनके उनको शहीद किया जाएगा। अब उनकी शहादत का वाक़ा किस तरह से है? वो इस तरह से है कि अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम, एक मलऊन है, उसका आगे हम तज़किरा करेंगे, इब्ने अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम जो जो मौला अली का कातिल है, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम और बरक बिन अब्दुल्ला या अलबुरक बिन अब्दुल्ला, दो आदमी अब्दुर्रहमान बुरक और बकर अत्तमीमी, आमर बिन बकर अत्तमीमी, आमर अत्तमीमी कहें, आमर अत्तमीमी है और बरक बिन अब्दुल्ला है और अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम है, ये तीन लोग एक मरतबा मीटिंग करें, और मीटिंग में ये लोग आपस में गुफ्तगू करने लगे कि अब क्या ज़िंदा रहना है, बड़ी ज़िंदगी में कोई मज़ा ही बाकी नहीं रहा जब से हमारे लोग मारे गए। हमारे लोग से मुराद कौन है? अहले नहरवान,
अब नहरवान कौन है? याद रखें कि मौला अली अलैहिस्सलाम के तीन बड़ी जंगें हैं, तीन बड़ी जंगें। एक जंग जंगे जमल है, और एक जंग जंगे सिफीन है, और तीसरी जंग जंगे नहरवान है। तीन जंगें, और ये तीनों जंगें मौला अली अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से लड़े हैं। जी मैं बता रहा हूँ कि मौला अली अपने खिलाफत के दौर में, अपनी हुकूमत के दौर में तीन जंगें लड़े, उसके बाद फिर आपकी शहादत है। ये जो तीन जंगें लड़े हैं मौला अली अलैहिस्सलाम, वो अपनी मर्ज़ी से और शौक़ से, या अपना पर्सनल डिसीशन नहीं था, हालांकि हालात तो ऐसे थे कि वो डिसीशन उनका ही कहा जाएगा, लेकिन वो जिस वक्त डिसीशन लिए थे उस वक्त उनको ये ख्याल था, ये हुक्म था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या कहते हैं, ये जिहाद तुमको करना है, ये जंगें तुमको लड़ना है। चुनांचे अलविदाया व निहाया यहाँ पर मेरे सामने है, इब्न कसीर की मशहूर किताब अलविदाया व निहाया। जी इसमें जो है फरमाते हैं, समयतु अली अला मिंबरी कुम हादा यकूल आहिदा इलैय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं अली बिन रबीआ कहते हैं, मैंने मिंबर पर मौला अली को ये कहते हुए सुना, आहिदा इलैय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये वादा लिया, ये मेरी तरफ आहद किया कि ये मिशन तुमको करना है, ये काम तुमको करना होगा। क्या आहद लिया? अन उकातिलन नाकिफीना वलकासिना वलमारिकीन। फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये आहद, मुझको ये आहद दिलाया है कि मैं नाकिफीन से जंग करूँगा, कासितीन से जंग करूँगा, और मारिकीन से जंग करूँगा। तीन तबके बता रहे हैं। अब ये कौन है साहब? अन्नाकिफीन। नाकिफीन का मतलब होता है आहद तोड़ देने वाला, यानी एक वादा करे थे जी, ओथ लिए थे, शपथ लिए थे, क्या कहते हैं, कसम खाए थे और तोड़ दिए, इसको बोलते हैं नाकिफ, इसको कहते हैं नाकिफ। ये कौन लोग थे? ये अहले जमल। मौला अली अलैहि सलाम की पहली जंग जो है वो उम्मुल मोमिनीन आयशा, हजरत ज़ुबैर बिन अलअवाम, और हजरत तलहा बिन अबी उबैदिल्लाह रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये तीन तीन लोग थे रज़ी अल्लाहु अन्हु अजमाईन। उम्मुल मोमिनीन आयशा, तलहा और ज़ुबैर, इन्होंने क्या किया था, जब मौला अली खिलाफत पर बैठे, जब आप खलीफा चुन लिए गए और खिलाफत बैठे के बिठाया गया, उनको मनाया गया, उनको खलीफा बनाया गया हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु की शहादत के बाद, जब उनको खलीफा बनाया गया तो इन्होंने उनके हाथ पर बैअत की। हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ने बैअत की कि हम आपके वफ़ादार रहेंगे, यानी अमीरुल मोमिनीन हम आपको मानते हैं, खलीफा मानते हैं, आपकी इताअत करेंगे। उसके बाद जो है कुछ हालात ऐसे हुए, हम उस तफसील में जाना नहीं है, कि इन्होंने वो बैअत और आहद को तोड़ दिया, वो कसम को तोड़ दिया, और मौला अली के खिलाफ तलवार उठाए, और तलवार उठाए, और यानी तलवार उठाना और इमाम पर खुरूज करना ये गुनाह कबीरा है, इनसे बड़ा गुनाह हुआ। बेशक ये अकाबिर सहाबा में से है, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ये अशरे मुबशरा में से है, अकाबिर सहाबा में से है, मगर उनसे ये गलती हुई, ये उनसे गलती हुई, और उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का भी वहाँ पर खुरूज करना बिल्कुल गलत था, और ये बगावत थी, और उन्होंने किया, और वो जंग हुई, और उसके बाद ये भी बात याद रख लें कि इनसे गलती हुई और तीनों ने तौबा किया। यानी ये कोई ये कहते हैं कि भाई अगर इनसे बगावत हुई तो क्या ये लोग अच्छे लोग थे? नहीं, ये बिल्कुल अच्छे लोग थे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हमारी माँ है और सारी मोमिनीन की माँ है, और हज़रत ज़ुबैर और हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हुमा न सिर्फ मोमिन हैं बल्कि ये सहाबी है, और सहाबा में भी अशरा मुबशरा है। इंसान होने के एतबार से कुछ गलत फैसले उन्होंने कर लिया था, गलती हो गई थी, लेकिन तीनों की तौबा साबित है, तीनों की तौबा साबित है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तुम में से हर एक से गलती होगी। देखिए अपने सहाबा से डायरेक्ट फरमा रहे हैं, बाकी उम्मत के लिए भी है ये, लेकिन बरह रास्त तो हुज़ूर सल्लम सहाबा से गुफ्तगू फरमा रहे हैं। फरमाने, कुल्लुकुम खत्ताउन, तुम में से हर एक से बहुत गलतियाँ होंगी, व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून, और तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो गलती करने के बाद फिर तौबा करते हैं। और तफासिर उठा कर पढ़ें, हदीस की कुतुब उठा कर पढ़ें, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा तो इतना रोती थी कि उनका उनकी ओढ़नी और बसा अवकात उनकी गोद भीग जाती थी, इतना रोते थे और तौबा करते थे अल्लाह की बारगाह में कि मौला मेरे से गलती हो गई। और इससे पता चलता है कि वो खैर है, वो बेहतर है, कि उन्होंने जब गलती का एहसास हुआ, जब पता चला कि हम गलत फैसला कर चुके थे, उन्होंने तौबा किया। इसी तरह से हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी तौबा किया, इसी तरह से हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु अजमाइन, सभी की तौबा कुतुब अहले सुन्ना वल जमाआ में साबित है, भले कोई इसको माने ना माने, लेकिन ये बात साबित है कि उन्होंने अपनी गलती से रुजू की, उन्होंने तौबा किया, और अल्लाह ताला को तौबा करने वाले पसंद है, रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन। तो ये हो गई जंगे जमल, ये नाकिफीन इनको कहते हैं। फिर दूसरा तबका है अलकासितीन। हुज़ूर जो मौला अली ने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे अहद किया, मुझको जिम्मेदारी दी कि मैं तीन से लड़ूँ, तो पहले हो गए नाकिफीन जंग जमल वाले, दूसरे हो गए कासितीन। कासितीन ये जंग सिफीन वाले हैं, जंग सिफीन यानी मुआविया बिन अबी सुफियान, अमर बिन आस और उनके लोग, मुआविया बिन अबी सुफियान, अमर बिन आस और उनके लोग। इसको अल्लामा इब्न कसीर ने भी, अल्लामा इब्न कसीर ने, यह आपके सामने हैं अलविदाया व निहाया, अलविदाया व निहाया के जिल्द 7 है, सफ़ा 513 पर मैं पढ़ रहा हूँ। ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये अलकासितीन, अलकासितीन से मुराद यहाँ पर अहलुश्शाम है। देखिए आप,
ये मैं बताना इसलिए ज़रूरी समझ रहा हूँ, बाद में लोग जो है वो कहते हैं कि भाई ये हबीब अहमद क्या कर रहा है, क्या बोलता है। देखिए, वो अम्मल कासितीन फम जी, वो अम व बिल कासितीन अहलु शाम, ये देखिए ये अल्फाज, ये किताब है आपके सामने, ये किताब है। कासितीन से मुराद यहाँ पर अहलु शाम है। फिर अहलु शाम कहते हुए खुद इब्नुल अल्लामा इब्नुल कथीर इसकी शरह करते हैं, हालांकि इतना किताब बताने की जरूरत नहीं है, ये डिक्शनरी भी मैं आपको मिल जाएगा, तफसीरों में भी आपको मिल जाएगा, कुरान में आपको मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन बता रहा हूँ इसलिए कि फिर लोग कहते हैं कि हबीब अहमद अपनी तरफ से कह रहा है। नहीं, ये अल्लामा इब्नुल कथीर लिखते हैं अहलु शाम इससे मुराद है वल कासित, और कासित कौन है, हुआ अलजाइर अज़्ज़ालिम। देखिए क्या फरमा रहे हैं, हुवल जाइर अज़्ज़ालिम, कासितीन कौन है, वो है दबदबा और जुल्म और कहर और लोगों को तकलीफ़ देना और जुल्म करने वाले को, ज़्यादती करने वाले को कासित कहते हैं। और कुरान करीम में भी जिक्र है, कुरान करीम में आप जाएँ, व अम्मल कासितून फ़कानू ली जहन्नम हतबा, सूरह जिन, हाँ सूरह जिन है, पारा 29 है, सूरह जिन है, सूरह जिन में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है व अम्मल कासितून फ़कानू ली जहन्नम हतबा, अब रहा कासितून यानी जुल्म करने वाले, वो तो जहन्नम का ईंधन बनने वाले हैं। अब सब फैसला कर लें क्या है। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको टाइटल दिया कासितून, और ये कासित से मुराद, ये एक किताब में नहीं है, कोई कहेगा कि नहीं ये हदीस ज़ईफ़ होगी, ये हदीस ज़ईफ़ होगी और मौलाना क्यों बयान कर रहे हैं ये, इसलिए मैं आपको यानी मेरे पास यहाँ पर हवाले हैं, यहाँ जी यहाँ पर मेरे पास हवाले हैं इसी हदीस को, थोड़ा आगे पीछे अल्फाज, लेकिन तीनों कैटेगरीज का जिक्र है, नाकिफीन, कासितीन और मारिकीन, मारिकीन मैं आगे बताऊँगा। इसको इमाम हाकिम ने नकल किया है, हदीस नंबर 4657, 4657 इमाम हाकिम ने इसको जिक्र किया अलमुस्तदरक में, इमाम तबरानी ने अलमुअज्जमुल कबीर में नकल किया है, अलबज्जार ने अलमुस्नद में नकल किया है, ये सनद सही है, ये अबू याला ने अलमुस्नद में नकल किया है, अलमुत्तकी अली मुत्तकी अलहिंदी ने इसको कंजुल उमाल में नकल किया है, अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी ने अलमतालिब अलआलिया में बयान किया है, अल्लामा इब्न कथीर ने अलबिदाया व निहाया में नकल किया है, अल्लामा हैतमी ने मजमा अज़्ज़वाइद में नकल किया है, यही हदीस को इमाम जलालुद्दीन सुयूती ने अद्दुर्रुल मंथूर में नकल किया है, अल्लामा इब्न कथीर ने उसूदुल गाबा में नकल किया है जी, अल्लामा इब्न असाकिर ने इसको तारीख़ मदीना दिमश में नकल किया है, और ख़तीब बगदादी ने तारीख़ बगदाद में इसको नकल किया है, इमाम ज़हबी ने मीज़ानुल इतदाल में इसको नकल किया है, इमाम बलादुरी ने अनसाबुल अशराफ़ में बयान किया है। इसके अलावा भी कसरत से एक लिस्ट है, इसके अलावा भी एक लंबी एक तवील लिस्ट है जो ये हदीस शरीफ को रिवायत करने वाली, मैं चंद निकाला और उसके बाद मैं छोड़ दिया। ये आप इब्न कथीर देखें आप उठाकर, ये जो सारे जो मैंने हाईलाइट करके रखा है, इतने असानीद मुख्तलिफ असानीद के साथ जो है ये हदीस शरीफ मौजूद है, जिसको अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने रिवायत किया, अबू सईद खुदरी ने रिवायत किया है, ये सहाबा के नाम ले रहा हूँ मैं, हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसको रिवायत किया, मुख्तलिफ सहाबा से अम्मार इब्न यासिर ने रिवायत किया है, ये हदीस मौजूद है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों कैटेगरीज के नाम दिए हैं, एक नाकिफीन फरमाए हैं जो आहद करके तोड़ देंगे, ओथ लिए थे, बयात किए थे मौला अली के हाथ पर, उन्होंने तोड़ दिया, और दूसरा तबका है अलकासितीन, ज़ुल्म करने वाले, वो कौन थे, अहलु शाम थे, जैसे कि आपके सामने लिखा हुआ अहलु शाम, मुआविया बिन अबी सुफियान और अमर बिन आस, इन्होंने फिर जो है मौला अली के साथ ज़ुल्मन उनके साथ जंग की है और उनके ऊपर ज़्यादती की है। फिर तीसरा ग्रोह यानी पहले जंग जंग जमल हुई, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरतीब से बयान की है वही तरतीब से जंगें हुई है, पहले नाकिफीन से यानी अहले जमल से जंग हुई, फिर उसके बाद कासितीन जंग सिफीन हुई है वहाँ पर, मुआविया बिन अबी सुफियान और अमर बिन आस और उनके लोगों से, अहले शाम से वहाँ पर जंग हुई, और तीसरी जंग हुई है अलमारिकीन से। मारिकीन कौन थे, ये तीसरा ग्रोह था, मारिकीन ये एक तीसरा ग्रोह है, मारिकीन जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है बुखारी और मुस्लिम में, यमरुकून मिन अद्दीन कमा यमरुकु सहम मिन अर्रमिया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसा कि शिकार के अंदर से तीर आर पार निकल जाता है, तीर मारो तो इधर से लग के उधर से निकल जाता है, ऐसे कैसे निकल जाता है, इसी तरह से ये दीन इस्लाम से निकल जाएंगे ऐसे लोग। ये लोग कौन थे, जो ना मौला अली के फेवर में थे, ना ये मुआविया बिन अबी सुफियान जो अपोजिशन बने थे, जो दूसरा मुल्क बना लिए बैठे थे, उनके ग्रुप में भी नहीं थे, ये तीसरा ग्रुप था ये, और इनकी नज़र में मुआविया बिन अबी सुफियान भी काफिर और मौला अली भी काफिर, अल्लाह की तौबा, ये एक अजीब ग्रुप था ये, और तीनों मॉडल्स आज भी मौजूद हैं, आज भी तीनों मॉडल और तीनों के फॉलोअर्स आज भी मौजूद हैं, मैं आगे बताऊँगा। तो ये जो मारिकीन थे, ये इनका काम ये था कि अल्लाह का नाम लेते और कुरान पढ़ते और नमाज कसरत से पढ़ते और अहादीस शरीफा में सरों पे गट्ठे होते, पैंचे ऊंचे होते और दाढ़ियाँ बड़ी घनी होती है, कुरान शानदार पढ़ते, रोज़ा नमाज ज़बरदस्त रखते हैं, लेकिन अपने अलावा किसी को मुसलमान समझते ही नहीं, जो इख्तिलाफ़ किया, जो दूसरी दलील दिया, जो उनकी आइडियोलॉजी से मैच नहीं हुआ, बस समझो कि उसको कत्ल कर देना है, उनको कत्ल कर देना है, ये अलमारिकीन है, इनको कहते हैं अलखवारिज। ये जो बुरक बिन अब्दुल्लाह है और ये अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम है और ये अमर अत्तैमी जो है, ये अहले नहरवान ग्रुप के थे, ये अहले नहरवान जो है हज़ारों की तादाद में थे, ये मौला अली से इनकी जंग हुई और मौला अली ने इनको मुकम्मल ख़त्म कर दिया, यानी इनकी ताकत को मुकम्मल ख़त्म कर दिया, इनकी आर्मी को ख़त्म कर दिया, लेकिन उस आइडियोलॉजी के मानने वाले चीदा चीदा इधर उधर बैठे हुए थे,
दूसरे शहरों के अंदर, यानी आइडियोलॉजी थी वो जी, आर्मी ख़त्म हो गई, फौज ख़त्म हो गई, ताकत जैसा आज तालिबान और आईएसआईएस जैसा, उनके आईएसआईएस की ताकत ख़त्म हो गई, लेकिन आइडियोलॉजी तो है, वो सोच तो है कि भाई जो हमारी आइडियोलॉजी की नहीं, वो मस्जिद में बम ब्लास्ट कर दो, दरगाह में बम ब्लास्ट कर दो, मंदिर में बम ब्लास्ट कर दो, चर्च में बम ब्लास्ट, वो हर जगह ब्लास्ट करने तैयार है। तो आइडियोलॉजी वाले उस वो मौजूद थे, वो ये तीनों हजरात वो आइडियोलॉजी रखने वाले थे, ये अल मारिकीन ग्रुप थे, तीन ग्रुप हमने बताए, नाकिफीन अहद तोड़ने वाले, कासितीन जुल्म करने वाले, और मारिकीन दीन से निकल जाने वाले, जो अपने अलावा किसी को मुसलमान फिर समझते नहीं, और जिसको मुसलमान नहीं समझते उसको कत्ल करना सही समझते हैं। ठीक है, ये तीनों की मुलाकात हुई, ये तीनों हजरात की मुलाकात हुई, और ये तीनों मुलाकात करके बोले कि भाई जब मौला अली ने अहले नहरवान को ख़त्म कर दिया तो बोले अब हमारी ताकत ख़त्म हो गई, हमारी आर्मी ख़त्म हो गई, हमारा कोई अब रहा नहीं, तो अब ज़िंदगी में जी के क्या फ़ायदा अभी, अब ये ज़िंदगी में सुकून ही बाकी नहीं रहा, तो क्या करेंगे, क्यों ना हम अपने साथियों का बदला लें। अब इनमें जो गुफ्तगू होने लगी कि भाई चलो भाई हम मौला अली के जितने गवर्नर्स थे उनकी बुराई करे बैठ के, उसके बाद बोले कि नहीं भाई कुरान का हुक्म तो नाफिज़ करना पड़ेगा, अल्लाह का नाम बुलंद करना पड़ेगा, घुसना है हमको, इनको मार देना है। किसको मार देना है साहब, तीनों को मारना है, मौला अली को कत्ल करना है, मुआविया को कत्ल करना है, और अमर बिन आस को कत्ल करना है, तीनों को कत्ल करने का ये लोग प्रोग्राम डाल लिए। ठीक है, ये प्रोग्राम डाल लिए। अब उसके बाद जो है, ये तीनों प्रोग्राम जब डाले हैं तो अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम बोलता है ठीक है, क्योंकि एरिया सबके अलग अलग है, हर आदमी अलग अलग जगह पर है, तो ये तीनों बोलते हैं ठीक है, मैं जहाँ मौला अली है मैं वहाँ पर चले जाता हूँ, और अली को कत्ल करना मेरी जिम्मेदारी, अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम अशअल आखरी। तो ये जो बदतरीन इंसान था ये बोलता है कि मैं अली को कत्ल करूँगा, बुरक बिन अब्दुल्ला कहता है कि मैं मुआविया को देख लूँगा, तुम लोग फिक्र ना करो, चलो मुआविया का काम मैं तमाम कर देता हूँ, और तीसरा अमर तमीमी जो है, अमर तमीमी वो कहता है कि मैं अमर बिन आस को मार दूंगा, और तय करते हैं कि एक ही रात में मारेंगे सब मिलके, यानी ऐसा नहीं हुआ कि एक मारा गया दूसरा अलर्ट हो गया, नहीं, एक ही टाइम पे, तुम वहाँ मारना तो वहाँ मारना, मैं वहाँ मारूंगा, टाइमिंग भी सेम थी, यानी डेट टाइम सब फिक्स कर लिए थे ये लोग, और बहुत पहले से ये लोग तैयारी करना शुरू करे। तो अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम, इब्ने मुलजिम से मशहूर है ये, अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम उसका नाम है, इन क्या करता है, वहाँ से निकलता है और एक तलवार खरीदता है, बड़ी ज़बरदस्त तलवार खरीदता है, यानी अल्फ दिरहम जो है, दिरहम कहते हैं चांदी के सिक्के को, 1000 चांदी के सिक्के देकर ये एक तलवार खरीदता है, काफ़ी भारी तलवार, और उसके बाद जो है सबसे महंगा और भारी और ताकतवर जहर खरीदता है, जिसकी कीमत जो है 1000 दिरहम होती, तो 1000 दिरहम का तलवार खरीदता और 1000 दिरहम का जहर रखता है, और वो रोज़ाना उठता और वो तलवार को तेज़ करता और जहर में डुबाता, तेज़ करता जहर में डुबाता, पता नहीं उसके दिल में क्या खार थी, क्या गंदगी उसके दिल में थी, इतना गुस्सा, इतनी नफरत, 40 दिन, खुद उसके अल्फाज है कि मैंने इसको 40 दिन तेज़ किया हूँ ये तलवार को, और उसको जहर में डुबाता रहा हूँ, जहर में डुबाता रहा हूँ, यानी बाद की बात है वो, मैं आगे भी बताऊँगा। तो वो इस तरह से तैयारी करता है और कूफा निकल कर आता है, जहाँ पर मौला अली रहते हैं। जब कूफा पहुँचता है वो शख्स, तो वो आता है मौला अली के कत्ल से के इरादे से, लेकिन जब आता है तो उसकी नज़र एक औरत पे पड़ जाती है, बहुत खूबसूरत औरत रहती है, और उसका दिल उस पर आ जाता है, तो वो सोचता है कि भाई मेरे को कत्ल करने से माइंड डाइवर्ट हो रहा है, सोचता है माइंड डाइवर्ट हो जा रहा है बार बार। उसका नाम कताम रहता, कताम, बहुत खूबसूरत औरत रहती, तो वो जो है उसको बोल भी जाता कि भाई तू मेरे से शादी कर ले, वो औरत को बोल भी जाता, यानी क्या बोलते हैं उसको, पेशकश करता है, खुतूबा कहते हैं ना अरबी में, तो उसको पेश करता है कि भाई मैं आपसे शादी करना चाह रहा हूँ, कि आप मेरे से शादी करेंगे, तो वो बोलती है ठीक है मैं तेरे से शादी करूँगी, लेकिन मुझे महर चाहिए। तो क्या है महर, वो बोलता है बताओ भाई आपका क्या महर है, मैं देने तैयार हूँ। तो बोलती पहले 3000 दिरहम, 3000 यानी वही चांदी के सिक्के जो हम बताए, 3000 दिरहम, एक ग़ुलाम यानी कामकाज करने के लिए नौकर, बाहर का काम करने के लिए, वकीना, और एक नौकरानी बांदी, घर के अंदर काम करने वाली, उस वक्त बांदी और ग़ुलाम का दौर था ना, खरीद के ला के देते थे, तो एक ग़ुलाम बाहर के कामकाज वाला और एक कीना मेरे अंदर पर्सनल काम करने, मेरे घर के अंदर के काम करने के लिए, तीन चीज़ हो गए, पैसा 3000, एक ग़ुलाम, एक बांदी, और चौथी चीज़ अली का कत्ल करना। उफ, शॉकिंग। यहाँ पर जो है वो आदमी चमक जाता, अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम, बोलता क्या बोले, 3000 में दिया, ग़ुलाम भी दिया और बांदी भी दिया, मैं दूंगा ये सब चीज़ें, लेकिन अली का कत्ल, बोले तो हाँ, वो औरत बोलती हैं कि अली का कत्ल कर, अगर अली का कत्ल करेंगे तो मैं तेरे से शादी करूँगी, क्यों, क्योंकि नहरवान में अली ने मेरे बाप को और भाई को मारा है, वही खवारिज के ग्रोह में इसका बाप और भाई भी रहता है, तो ये तो बोलता है अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम, बोलता ये तो मेरे मकसद में से, इसी मकसद से तो मैं शहर को आया हूँ, तो दोनों में फिर बात तय हो जाती है, लेकिन अब्दुलरहमान इब्ने मुलजिम कहता है कि ये महर अदा करने तो टाइम लगेगा, मैं तेरे से शादी कैसे करूँगा, तो वो औरत बोलती है कि देखो अगर ये तुम काम करने में कामयाब हो गए तो फिर हम जो है ज़िंदगी बाकी साथ में बहुत अच्छे ढंग से गुजार लेंगे, लेकिन अगर तुम अली को कत्ल करने गए और किसी वजह से तुम कत्ल हो गए
नहीं कर सके या करके जैसा भी, अगर तुम्हारा भी कत्ल होगा तो हम और आप जन्नत में बैठ के फिर इंशाल्लाह ताला सुकून की ज़िंदगी गुजारे, यानी जन्नत तो है हमारे लिए, हम मैं और आप जो है मिलकर हम जन्नत में साथ रहेंगे। आप तसव्वुर करें, मौला अली के कत्ल से जन्नत में जाने का प्रोग्राम कर रही है। ये बिल्कुल आपको नहीं लगता है कि आज के जो दहशतगर्द है जो बम ब्लास्ट करके तसव्वुर करते हैं कि हम खुदकश बम धमाका सुसाइड बॉम्बिंग करके हम जन्नत में जाते हैं, बिल्कुल वही तसव्वुर है जी। एक अतकल अतकिया इमाम अलमुत्तकीन अमीरुल मोमिनीन मौलाए कायनात को कत्ल करने का प्रोग्राम है, रसूलुल्लाह के खून को कत्ल करने का प्रोग्राम है, रसूलुल्लाह के गोश्त को नफ्से मुस्तफ़ा को कत्ल करने का प्रोग्राम है, आलमुन नास अला वजहिल अर्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाले को कत्ल करने का प्रोग्राम है, सारे वलियों के सरदार और मिफ्ताह विलायत को जो है फातिह विलायत को कत्ल करने का प्रोग्राम है, और उस कत्ल से उनका तसव्वुर यह है कि हम जन्नत में जाएंगे, हम जन्नत में जाएंगे। ये वही आइडियोलॉजी है जो उस ज़माने से चलते आ रही है। तो ये औरत के बाद से इनके आपस में तय हो जाता है, और इन्होंने ये सब मिलके तय करते हैं कि भाई 17 रमज़ान गुजरना है और हमको जाके हमला करना है। फिर उसके बाद ऐसा होता है कि वो औरत साथ में, क्योंकि ये कूफा में नया रहता है, बाहर से आया हुआ रहता है, दो आदमी को और सपोर्टिंग के लिए देते हैं, शबीब बिन बजरा को अब्दुलरहमान खुद जाके मिलता है शबीब को कि भाई मेरा ऐसा ऐसा प्रोग्राम है तो क्या मेरी मदद करेगा, उन भी वही ग्रुप में से रहता, उन बोलता भाई मौला अली से लड़ना है, मौला अली को कतल करना नहीं हो सकता, ये काम आ सकते हैं अपन को नहीं कर सकते, मेरे को हिम्मत नहीं हो रही, तो ये समझाता हिम्मत दिलाता, बोलता कि अपने बड़ों के खून का बदला नहीं लेके तेरी ज़िंदगी में क्या सुकून है जी, उनके कत्ल का बदला हम अपना अपना हक ले रहे हैं हम। बहरहाल उसको बहुत क्या कहते हैं उसको गर्मी दिलाकर जोश दिलाकर शबीब को तैयार करता, और ये जो कतम रहती है उसकी होने वाली बीवी, ये अपनी जान पहचान में से एक और बदमाश को ये तैयार करती है, उसका नाम रहता वरदान, वरदान ये वरदान को तैयार करती है, वो वरदान भी तैयार हो जाता, तीन लोग तैयारी करते हैं, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम वरदान और शबीब, ये तीनों मिलकर प्रोग्राम बनाते हैं कि भाई हमको कत्ल करना है। जब 17 आती है यानी शहदाए बदर की तारीख आती है, तो उस वक्त ऐसा होता कि मौला अली जो है वो ये लोग तैयारी कर लेते हैं, वो क्या कहते हैं रेशम का कपड़ा लेके सरों को बांध लेते हैं, चेहरों को बांध लेते हैं, तलवारें छुपाने के लिए बड़े बड़े जुब्बे पहनते हैं तलवारें अंदर छुपने के लिए, सब अपनी अपनी तैयारी कर लेते हैं। जब 17 रमज़ान आती है और दूसरे दिन ऐसे होता कि 18 होगी और क्या कहते हैं जंगे बदर की याद रहती है, अब ये मैं इब्ने अथीर को यहाँ से पढ़ रहा हूँ कि इमाम हसन इब्ने अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अलैहि सलाम फरमाते हैं, याद रखे इमाम हसन इमाम हुसैन सैयदा फ़ातिमा और मौला अली, इनके नाम के साथ अलैहि सलाम कहना ये अहले सुन्नत वल जमात की किताबों से साबित है, और बुखारी शरीफ और तकरीबन सारे कुतुब हदीस आपको में आपको ये तकरीबन मिल जाएंगे, सबों मकाम पर बयान है, कोई इसको गलत ना समझे। तो इमाम हसन इब्ने अली अलैहि सलाम बयान करते हैं, जब फजर का वक्त हुआ और मौला अली बाहर तशरीफ़ लाए जी, मौला अली जो है अपने घर की मस्जिद में यानी घर के कोने में नमाज की जगह बना लिए थे, वहाँ पर उठकर वो तहज्जुद पढ़ते थे मौला अली, वो नमाजें नमाजें पढ़ रहे थे, इमाम हसन वहाँ पर गए, तो जब गए तो इमाम हसन कहते हैं कि मेरे अब्बा जान ने मुझसे कहा, जब मैं उनसे जाके मुलाकात किया तो वो बोलने लगे कि बेटे आज मैं क्योंकि शुहदाए बदर का दिन था जी, लिअन्नहा लैलतुल जुमा सबीहतु बद्रिन, आज जो है जुमा की रात भी है और शुहदाए बदर की यादगार भी है, तो इसलिए जो है मैं अपनी फैमिली को यानी अपनी बीवी बच्चों को जो है बाकी लोग को मैं जगा रहा था, और मैं पूरी रात जागता रहा और उनको जगाता रहा और हम लोग यानी इबादत अल्लाह अल्लाह करने में गुजारे, लेकिन आज थोड़ी देर पहले मेरी आँख लग गई, थोड़ी देर पहले सोने का प्रोग्राम नहीं था, अचानक मेरी आँख लग गई, फमलकतनी आईना फ़निमतु फसना अली रसूलुल्लाह, मेरी आँख लगी और मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, तो मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह मुझे क्या तकलीफ़ नहीं पहुंची है आपकी उम्मत से, हाय हाय वही जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए थे ना कि उस वक्त तक अली का कत्ल नहीं होगा जब तक उनके अंदर तकलीफ़ न भर दी जाए, सर से पैर तक उनको तकलीफ़ दी जाएगी। बड़े लंबे चौड़े वाक़ात है, 30 साल की कहानी है, कोई छोटी कहानी नहीं है, बयान करेंगे इंशाल्लाह मौका ब मौका बयान करेंगे कैसे कैसे तकलीफ़ हुई है। तो फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह आपकी उम्मत से मुझे बहुत तकलीफ़ पहुँची है, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाते हैं उस ख्वाब के अंदर में जी, मा लकीतु मिन उम्मती का मिनल अवदी वल्लदद, या रसूल अल्लाह कितनी तकलीफ़ पहुँची है मुझे आपकी उम्मत से जी, मा लकीता मिन उम्मती का मिनल अवदी वल्लदद, आपने अपनी उम्मत से कितना टेढ़ापन और कितनी सख्ती पाए हैं कि आपकी उम्मत के लोगों ने आपको यानी अपने रास्ते बदल लिए, हुजूर के विसाल के बाद लोग के चेहरे बदल गए, निज़ाम बदल गए, जुल्म मिजाजों में आ गया है, जो यानी सीधे रास्ते पर चल रहे थे बहुत सारे लोग, सब नहीं, बहुत सारे सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम सही रास्ते पर रहे, लेकिन बहुत सारे लोग गलत रास्ते पर चले गए, या रसूलल्लाह आपको कितनी तकलीफ़ पहुँची है इससे और कितना ये लोग सख्त मिजाज हो गए हैं। फ़क़ाल अली उदउ अलैहिम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली उन पर बददुआ करिए, हमारे पास कहते हैं बददुआ करना, उन पर हलाक हो जाने तबाह हो जाने और उनको तकलीफ़ पहुँचने की आप बददुआ करें जी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते उदउ अलैहिम, ए अली उन पर बददुआ करो,
فقلت تو میں نے کہا اللہم ابدلنی بہم من ہوا خیر منہم, اے اللہ مجھے وہ لوگ دے دے جو ان سے بہتر ہے, یہ جو دنیا میں جو لوگ میں مل رہا ہوں ان سے اچھے لوگوں کو مجھے ملا دے, میں ان سے اچھے لوگوں کے پاس جانا چاہتا ہوں, مجھے ادھر ملا دے. وہ ابدلہم بی من ہوا شر منی, اور ان کو میرے سے بہت زیادہ خراب انسان عطا کر دے. جی میں ان کے درمیان ہوں تو ان کو قدر نہیں ہے, یا اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے, مجھے اچھے لوگ دے دے, یعنی مجھے اپنے نبی کے پاس بلا لے, مجھے سیدہ فاطمہ کے پاس بلا لے, مجھے السابقون الاولون اور شہداء کے پاس بلا لے, مجھے اچھوں کے پاس بلا لے اور میری جگہ ان پر بدترین کو مسلط کر دے, شریر کو پسند کر دے. یہ مولا علی کے الفاظ, مولا علی کہتے ہیں کہ میں نے یہ الفاظ کہا. فجاء ابن النباج فآذنہ بالصلاۃ, یہ اتنے میں الفاظ کہا تھا ابھی کہ ابن نباج آیا اور نماز کے لیے پکارنے لگا. اذان کیا کہتے ہیں, آواز دیتے کہتے ہیں نا, گشت کرتے ہیں, الصلاۃ خیر من النوم, اٹھو نماز نیند سے بہتر ہے. تو وہ نباج آ کر مجھے نیند سے جگا دیا اور میں میرے آنکھ کھل گئے. فخرج خلفہ, حضرت امام حسن علیہ السلام کہتے ہیں اور مولا علی یہ الفاظ کہے اور یہ کہہ کر وہ نکل گئے گھر سے نماز کے لیے اور میں بھی ان کے پیچھے نکل گئے. وہ تشریف لے گئے نماز کے لیے اور میں بھی ان کے پیچھے پیچھے نکل گیا. اب جب مولا علی علیہ السلام آگے بڑھے, جی یہ 17 اور 18 رمضان کے درمیانی رات ہے, لیلۃ الجمعہ ہے, جمعہ کی فجر ہے, جو ہے مولا علی آگے بڑھتے. اب یہ تینوں کیا کرتے ہیں, دو مختلف روایتیں ہیں. ایک روایت میں یہ ہے کہ یہ دروازے کے پاس جہاں سے مولا علی جس دروازے میں سے مسجد میں آتے تھے وہاں پر یہ لوگ چھپ کر بیٹھے. میں آپ کو یاد دلا دوں کہ بھائی آج جیسے لائٹنگ ہوتی ہے اس زمانے میں ایسی لائٹنگ نہیں ہوتی, فجر کی نماز بالکل اندھیرے میں ہوتی تھی اس زمانے میں, رہ گیا تو کوئی ایک آدھ چراغ کوئی کونے میں رہتا, لیکن ایسا کلیئر منظر اس زمانے میں ہوتا نہیں تھا. تو یہ تینوں جو ہے اپنے اپنے تلوار اور ہتھیار چھپا لے کے اپنے جبوں کے اندر اور وہ کیا کہتے ہیں شملے عملے باندھے ہوئے وہ بیٹھ گئے اپنی اپنی جگہ, اور مولا علی جو ہے لوگ کو آواز دے رہے ہیں, آواز دے رہے ہیں کہ چلو حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ, لوگ کو فجر کے لیے اٹھاتے ہوئے مولا علی گئے. ایک روایت میں یہ ہے, اور ایک روایت میں ہے کہ یہ مسجد کے اندر چھپے, ایک روایت ہے کہ یہ مسجد کے دروازے کے پاس چھپے تھے, اور ایک روایت میں ہے کہ یہ لوگ مسجد کے اندر جا کر بیٹھ گئے, بالکل جیسے مصلیاں بیٹھ جاتے ہیں ایک کونے میں جا کر یہ بیٹھ گئے. دو روایتیں ہیں. جب مولا علی علیہ السلام دروازے میں سے مسجد کے داخل ہو رہے تھے یا پھر وہ جا کر محراب میں ٹھہر گئے تھے, دو الگ الگ روایتیں جیسے کہ میں بتایا, محراب میں جا کر کھڑے ہو گئے تھے مولا علی نماز پڑھانے کے لیے, سنت عام طور پر لوگ زمانے صحابہ میں کثرت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ سنت گھر میں پڑھ کے آتے, کبھی کبھی مسجد میں بھی پڑھ لیتے لیکن زیادہ تر گھر میں پڑھ کے آتے. تو جب آتے امام آ گئے تو سیدھا آ کر مصلے پر اور جماعت کھڑی ہو جاتی, تو مولا علی تشریف لائے اور سیدھا جماعت پڑھانے کے لیے امامت کرنے کے لیے امام کے مصلے پر جا کر کھڑے ہوئے. اسی اثنا میں عبد الرحمن ابن ملجم, عمر التمیمی, عبد الرحمن ابن ملجم, وردان اور شبیب, یہ تینوں جو ہے یہ تینوں ایک ساتھ اٹیک کرتے ہیں اور شبیب کا وار خالی جاتا ہے, شبیب کا وار صحیح نہیں جاتا, عبد الرحمن ابن ملجم کا وار جو ہے مولا علی کے سر مبارک پر لگتا ہے, بہت قوت کے ساتھ جو ہے عبد الرحمن ابن ملجم مارتا ہے اور بہت قوت سے مارتا ہے, اور تلوار جو ہے وہ سر میں بہت گہرا زخم کرتی ہے, اور شبیب جو ہے اس کا وہ مارنے جاتا لیکن اس کے ہاتھ سے وار خالی جاتا, اس کے ہاتھ سے تلوار گر جاتی, وہ پلٹ کے وہاں سے بھاگتا, اور وردان جو ہے وہ اپنے تلوار نکالتا ہی نہیں, وہ ہیبت کے مارے میں ویسے ہی نکل کے بھاگتا. تو وردان حملہ کیے بغیر بھاگتا, شبیب حملہ کرنے جاتا نہیں کر سکتا لیکن بھاگتا, اور عبد الرحمن ابن ملجم جو اشق الآخرین ہے, جو بعد کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت میں اور بعد کے آنے والے زمانے کا سب سے بدترین انسان ہے, وہ جو ہے اس کا وار مولا علی علیہ السلام کے سر پر لگتا ہے, اور جیسے یہ وار لگتا ہے حضرت حسن بن بزیع رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ جب علی نماز کے لیے اس رات نکلے تھے, سحر کے وقت نکلے تھے نماز فجر کے لیے, وہ یقول فلما ضرب ابن ملجم, وہ کہتے ہیں جب ابن ملجم نے یہ وار کیا تو مولا علی کی زبان سے نکلا قال فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا. تلوار کا وار جیسا مولا علی کو لگا تو لوگ بولتے ہیں آہ, لوگ بولتے ہیں ہائے میں مر گیا, لوگ بولتے ہیں میری جان بچاؤ, جی یہ کیفیت ہوتے ہیں, چیختے ہیں چلاتے ہیں, لیکن جب مولا علی کو وار لگتا ہے تو مولا علی آہ نہیں بولتے, ان کی زبان سے نکلتا ہے فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا, یہ لفظ ہے میں جیت گیا. اور یہ کیا کہتے ہیں, ایک حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک صحابی ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماموں, ایک ان کی طرف منسوب ہے کہ انہوں نے یہ لفظ کہا تھا, جو کہ آپ کو صحاح وغیرہ کتب میں ملے گا کہ انہوں جب ان کو کسی نے بھالا پیٹ میں مارا تھا تو اس وقت ان کی زبان سے یہ لفظ نکلا تھا, اور کہا تھا انہوں نے کہ رسول اللہ کو یہ کہنا کہ ہم آپ سے راضی ہے اور آپ ہم سے راضی ہے, اس حالت میں وہ شہید ہوئے تھے. اور ایک مولا علی علیہ السلام کا یہ تھا کہ جس وقت ان کے سر پر وار ہوا تھا پیچھے سے, جی ملعون نے ان کے سر پر وار کیا, اس وقت ان کی زبان سے نکلا فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا. یہ بھی خیال میں رہے کہ مولا علی پیدا بھی کعبے کے اندر ہوئے تھے, اور جس وقت ان کو وار ہوا تو اس وقت قسم بھی انہوں نے رب کعبہ نے اللہ کی قسم بھی کھا سکتے تھے, یعنی لفظ قسم تو اللہ کی ہے لیکن لفظ اللہ کی قسم بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن رب الکعبہ کہا انہوں نے. اس کو انساب الاشراف میں
इमाम बलादरी ने रिवायत किया। यानी मैं एक अहले सुन्ना वल जमा का एक सोर दे रहा हूँ। आमतौर पर यह बात होती है, ये लोग इस तरह से बोलते हैं कि फुजतु व रब्बिल काबा, ये जो है ये रवाफिद की किताबों में है या शिया की किताबों में है, अहले सुन्ना की किताबों में नहीं, नहीं अहले सुन्ना वल जमा की किताबों में भी ये रिवायत मौजूद है। यहाँ पर इस तरह से वार होता है और जो मुसल्ली रहते हैं दूसरे, वो सारे मिलकर कूद के अब्दुलरहमान इब्न मुलजिम को पकड़ लेते हैं, गिरफ्तार कर लेते हैं, और मौला अली को जो है सब मिलके पकड़ते हैं, उठाते हैं और उनको घर ले जाया जाता, और इसको भी अरेस्ट करके इसको बांधा जाता। फिर आगे का किस्सा जो होना है, उधर उसी टाइम पर दिमश्क के अंदर मुआविया के नमाज के निकलने के टाइम पर जो है बुरक बिन अब्दुल्ला पहुँचता है। जो बुरक बिन अब्दुल्ला बोला था कि मैं मुआविया को देख लूँगा, और बकर तमीमी कहता है कि मैं अमर को देख लूँगा, अमर बिन आस को देख लूँगा। तो बुरक बिन अब्दुल्ला जो है दिमश्क में पहुँचता है, क्या कहते हैं, मुआविया बिन अबी सुफियान के ऊपर हमला करने के लिए। और मुआविया बिन अबी सुफियान जब मस्जिद पहुँचते हैं और वो नमाज़ पढ़ना शुरू करते हैं, और रिवायतों में आता है कि वो नमाज में जब सजदे में जाते उस वक्त ये वार करता है, और वार जो है मुआविया बिन अबी सुफियान के ये जो बैकबोन होती है, रीढ़ की हड्डी जो होती है, उसके बिल्कुल इंतहा पर नीचे के हिस्से में वो वार लगता है जी। वो वार उसके मुआविया बिन अबी सुफियान के बिल्कुल लोअर बैक के हिस्से में वो तलवार जाकर पड़ती है, और वो ज़ख्मी हो जाते हैं, लेकिन वार गलत हो जाता है। यानी जैसा आदमी बैठा हो उसको वार करना है, ऐसे मार रहा है और आदमी सजदे में चले जाए तो पीछे से मार पड़ जाता है, और लोग उठकर उसे गिरफ्तार कर लेते हैं, और मुआविया बिन अबी सुफियान जो है वो ज़ख्मी हो जाते हैं, और ज़ख्म काफ़ी गहरा हो जाता है। अब यहाँ पर ये किताबें मेरे सामने हैं, अलविदाया व निहाया है, अलकामिल इब्न अथीर है, तारीख़ तबरी है, ये सारी तारीख़ें मैं पढ़ के ये बात आपको सुना रहा हूँ कि जब मुआविया बिन अबी सुफियान को ये ज़ख्म हो जाता है और वो आदमी को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, तो वो आदमी बोलता है कि मुआविया एक अच्छी खबर अगर सुनाए तो मेरी जान बख्श देते क्या। ये तारीख़ तबरी में इमाम तबरी लिखते हैं, जो अहले सुन्नत वल जमाअ की मोतबर तरीन तारीख़ की किताबों में से एक है। तारीख़ तबरी जो यानी क्या कहते हैं 300 हिजरी के आसपास जिनका विसाल हुआ, यानी इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम के ज़माने के फ़ौरन बाद के उस दौर के आदमी थे, ये उस दौर के आदमी इमाम तबरी। इमाम तबरी लिखते हैं कि जब वो वार हो गया और गिरफ़्तार हो गया और ज़ख्मी मुआविया पड़े हुए हैं, तो बोले कि इसको जान से मार दो, तो वो आदमी कहता है कि मेरी जान बख्श देते अगर आप बोले तो मैं आपको खुश हो वैसी खबर सुनाता हूँ, क्योंकि उसको मालूम था कि मुआविया किस बात से खुश होते हैं। तो बोले क्या है, तो बोले आप मेरे को ज़मानत दो कि मैं अगर आपको खुश हो वैसी खबर सुनाऊंगा तो आप मेरी जान मेरे को बख्श देंगे, मेरे को माफ़ कर देंगे। हालांकि कत्ल नहीं हुआ ना, कत्ल नहीं हुआ, अटैम्प्ट टू मर्डर हुआ, मर्डर नहीं हुआ, समझ रहे हैं आप लोग। इस्लाम में मर्डर के बदले में मर्डर है, ये सज़ा जो है कत्ल के बदले में कत्ल होता है, अटैम्प्ट टू मर्डर पर कत्ल नहीं होता है। जेल हो सकती है, लंबी सज़ा हो सकती है, जुर्माना हो सकता है, लेकिन कत्ल नहीं होता। मगर उसको तो पता था कि मुआविया के पास तो कत्ल करना तो बड़ा आसान है, तो बोला कि अब तो मेरी जान से, बोले इसकी जान से मारो। ये बोला कि भाई मेरी जान अगर बख्श देते बोले तो एक अच्छी खबर सुना तो आपको खुश कर दिए वैसी, तो आप क्या गारंटी देंगे उसकी। तो बोले ठीक है, मेरे को खुश है वैसी खबर सुना, मैं तेरी जान बख्श देता हूँ। ठीक है कहता, तफसील नहीं सिर्फ नाम कहता, ठीक है बोलो क्या बोलना है। तो बोलता है कि मेरा साथी वहाँ पर अली को कत्ल कर दिया, मेरा साथी कूफा के अंदर, ये अलग सिटी है ना, ये दिमश्क में सीरिया में है, ये इराक़ में है कूफा, बोले मेरा साथी अली को कत्ल कर दिया। तो मुआविया कहते हैं तो तेरे को कैसे मालूम कि कत्ल होगा, हो सकता हमला किया हो लेकिन कत्ल नहीं हुए होंगे। तो वो कहता है कि नहीं, अली का मसला ये है कि अली अपने साथ सिक्योरिटी नहीं रखते हैं, अली जब नमाज के लिए आते हैं तो उनके साथ सिक्योरिटी नहीं होती है, यकीनन मेरा साथी ने उनको कत्ल कर दिया है। तो मुआविया जो है आदमियों को बोलते हैं कि जाओ इन्वेस्टिगेट करो, मालूम करो, तहकीक करो, और अपने आदमियों को लगा के मालूम करो कि क्या वाकई में मौला अली का कत्ल हुआ। और बोलते हैं कि तुम लोग जाओ तहकीकात करो और इसको पकड़ो और मार दो यहाँ पर, और वहीं पर उसको स्पॉट पर जो है बुरक बिन अब्दुल्ला को सज़ाए मौत दे दी जाती है। हालांकि इस्लाम की रूह से वहाँ पर सज़ाए मौत नहीं होती थी, नंबर एक। नंबर दो, उन्होंने ज़बान भी दी थी कि अच्छी खबर अगर सुनाएंगे जी, क्योंकि दोनों में अब मुकाबला था ना, दोनों में इन्होंने हुकूमत के लिए उनको मानना चाहते थे, वो मौला अली जो है इनकी बगावत को कुचलना चाहते थे, लेकिन खुशखबरी मिलने के बावजूद भी वो बुरक बिन अब्दुल्ला को क्या कहते हैं, क्या अंदाज़ा था कि जो मौला अली के साथ वादा करके पलट जाए, जो इमाम हसन के साथ वादा करके पलट जाए, जो जन्नत के सरदारों से वादा करके वादा बेवफाई करे, वो बुरक बिन अब्दुल्ला के साथ क्या वादा निभाएगा जी। वादा तो किया था ठीक है कहो कह के, लेकिन जैसी खबर पूरी मिल गई उस वक्त बोले इसको ख़त्म कर दो, और वहाँ पर बुरक बिन अब्दुल्ला को स्पॉट पर कत्ल कर दिया जाता। और तीसरा जो आदमी रहता बिकर अत्तमीमी, आमर बिन बिकर अत्तमीमी, वो जो बिकर अत्तमीमी रहता है वो आमर बिन आस के कत्ल के लिए जाता है। और उस दिन जैसे अमर बिन आस निकलते नमाज के लिए और मस्जिद को जाने रास्ते में रहते हैं, वो उनके ऊपर हमला करता है और कत्ल भी कर देता है। लेकिन लोग जब अरेस्ट करते हैं और लाश को उठाई जाती है, उस वक्त पता चलता है कि उस दिन अमर बिन आस नमाज फजर के लिए निकले ही नहीं थे,
उन्होंने क्या किया था, वो कुछ मसरूफ़ थे तो अपने किसी साथी को कह दिया था, अपने खास आदमी को कह दिया था कि बाबा मैं नमाज को नहीं आ रहा हूँ, पता नहीं बीमार थे, मसरूफ़ थे या क्या था उनके मामला उनके साथ है, तो वो कहे कि भाई मैं नहीं निकल सक रहा हूँ, तुम जाके आज नमाज़ पढ़ा दो मेरी जगह। तो वो जो आदमी निकलता है अमर बिन आस के घर से निकलता है और उसी रास्ते से नमाज़ पढ़ाने जाता है, तो ये उनको अमर बिन आस समझकर हमला कर देते हैं। सामने वाला मर भी गया लेकिन अमर बिन आस की जान बच गई और उसको भी सज़ाए मौत, बकर तमीमी को भी सज़ाए मौत हो जाती है। तो ये दोनों वहाँ पर मार दिए जाते हैं लेकिन मुआविया बिन अबी सुफियान और अमर बिन आस, ये दोनों की जान बच जाती है। और मुआविया बिन अबी सुफियान की ज़ख्म ऐसा अजीब व गरीब रहता है कि डॉक्टर्स को बुलाया जाता और सब मुआयना करते, और मुआयना करके बोलते कि देखिए साहब दो चीज़, ये अब ये किताबें मेरे सामने हैं, मैं फिर बता रहा हूँ, इसमें तारीख़ तबरी और इबन कसीर क्या कहते हैं इबन अथीर अल कामिल में और दीगर कुतुब तारीख़ में भी ये मौजूद है कि उस वक्त ये होता है कि ज़ख़म बड़ा ख़तरनाक होता मुआविया का, और डॉक्टर उनको ये कहता है कि दो में से कोई एक होगा, या ये है कि मैं लोहे को आग में गर्म करके वो जो ज़ख़म है उसको जलाना पड़ेगा, तो ये आपको आपकी जान बच सकती है, आपकी जान बचने के लिए, या मैं ऐसा करना कि लोहा गर्म करके उसको जलाना पड़ेगा, उस ज़ख़म को जलाना पड़ेगा, या ऐसा जान आपकी बच सकती है, या फिर मैं आपको कुछ ऐसी दवा खिलाऊंगा जिसकी वजह से आपकी जान बच जाएगी लेकिन दोबारा आप बाप बनने के काबिल नहीं रहेंगे, ख़त्म, उसके बाद आप दोबारा बाप नहीं बन सकेंगे, जान आपकी बच जाएंगी। तो मुआविया बिन अबी सुफियान के यहाँ पर अल्फाज है, फ़क़ाला मुआविया, मुआविया ने कहा अम्मन नारु फला सब्र ली अलैहा, मुआविया कहते हैं कि रही आग की बात तो आग मेरे से बर्दाश्त होती नहीं, अब वो लोहा गर्म करेंगे वो चुरका देंगे, बोले नहीं, ज़ख्म को जलाने की जो बात है, अम्मा नारु फला सब्र ली अलैहा, जी ये तो दुनिया की आग की बात हुई, तो कहते हैं कि रही आग तो आग पर मुझे सब्र नहीं है, वह अम्मल वलद कहते हैं अब ये है कि आप दवा पिलाएंगे और मैं बाप बनने के लायक नहीं रहूँगा, फ़इन्ना फ़ी यज़ीद व अब्दुल्लाह मा तुक़िर्रु बिही आईनी, कहते हैं कि मेरा बेटा यजीद और अब्दुल्ला, यजीद को तो आप लोग जानते ना जो इमाम हुसैन का कातिल यजीद है, तो कहते हैं कि यजीद और अब्दुल्ला ये तो मेरे बेटे हैं और इन दोनों बेटों से मेरी आँख की ठंडक हो जाएगी। जी ये मुआविया बिन अबी सुफियान के अल्फाज हैं, यानी यजीद आँख की ठंडक है, यजीद तो मेरी आँख, ठीक है उनके बेटे थे, उनको अपने बेटों से प्यार था तो उनको ऐसा लगा कि ये मेरी आँखों की ठंडक है, लेकिन ज़माना कुछ तलब करता है, ईमान कुछ तलब करता है, अकीदा और यकीन कुछ तलब करता है कि अपने आप को जो है उसकी आँख उस ज़ात की तरफ अपने आप को मंसूब करो और उस ज़ात के ज़ुमरे में शामिल हो जाओ जो रसूलुल्लाह की आँखों की ठंडक थी, इमाम हसन इमाम हुसैन मौला अली ये रसूलुल्लाह की आँखों की ठंडक थे, ये रसूलुल्लाह के इमाम हसन इमाम हुसैन और मौला अली, मैं आपको क्या कहते हैं यकीन के साथ कह रहा हूँ, ईमान के साथ कह रहा हूँ, अली फ़ातिमा हसन व हुसैन, अली फ़ातिमा हसन व हुसैन, अली फ़ातिमा हसन व हुसैन, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक है, और यजीद मुआविया बिन अबी सुफियान की आँखों की ठंडक है, और ये दोनों ग्रोह एक दूसरे के मुकाबिल है, जिसकी मोहब्बत में जीना है जियो, जिसकी मोहब्बत में मरना है मरो, अल्लाह के सामने सबको खड़ा होना है, मज़लूम की तरफ होकर जियो या ज़ालिम की तरफ होकर जियो, अल्लाह के सामने खड़ा होना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूबों की मोहब्बत में जियो, उनकी मोहब्बत में मरो, या फिर जो उनके मुकाबिल के लोग थे उनकी मोहब्बत में जियो और मोहब्बत में मरो। और जैसे कि मैंने बताया कि ये ग्रोह को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल-क़ासितीन कहा, और क़ासितीन का माना ज़ालिमीन होता, और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये नसीहत कर रहा हूँ मैं लोगों को, लोगों ये बहस का मौजू नहीं है, ये दलील लेना लड़ना मुनाजरे करने का मज़मून नहीं है, ये मेरे और आपके ईमान का मसला है, जिसको चाहे जो चाहता अपना ले, झगड़ा ना करे जी, झगड़ा ना करें जी, ये झगड़ों में पड़ना मुखालिफत करना और ये इन चीज़ों में ना पड़े, आप तय कर लें कि भाई मेरे को किसी की तरफ जाना है, कोई ये ना कहे कि दोनों का एक ही था, नहीं नहीं ये झूठ है, ये झूठ है, ये झूठ है, दो एक तरफ नहीं हो सकते, ज़ालिम और मज़लूम एक तरफ नहीं हो सकते, एक तरफ इमामुल आदिलीन मौला अली है और एक अमीरुल क़ासितीन है मुआविया बिन अबी सुफियान, या इधर हो जाओ या इधर हो जाओ जी, इधर हो जाओ या इधर हो जाओ, फिर कहते हैं कि फ़ौरन सहाबी का मसला उठा देते हैं, नहीं नहीं सहाबा का हम अदब करते हैं, सहाबा का हम लिहाज करते हैं, सहाबा की हम तकरीम करते हैं, अल्लाह की कसम हम हज़रत सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़मत बयान करते हैं, हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब की शान बयान करते हैं, हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान, सअद बिन अबी वक़ास, अबू उबैदा बिन अल-जर्राह, तलहा बिन अबी उबैदिल्लाह, ज़ुबैर बिन अव्वाम, अबू अय्यूब अंसारी, सअद बिन मुआ, सअद बिन वक़ास, सअद बिन उबादा रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अबू, आप कितने सहाबा बोले, आप अस्साबिक़ून अल-अव्वलून, मुहाजिरीन, अंसार, बदरीन, क्या कहते हैं आपको, अहलुर रिदवान, हम उहुदीन, हम सारे सहाबा की तादीम करते हैं, लेकिन जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी करे, जो रसूल
रसूलुल्लाह के बेटों से दुश्मनी करे, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान से मौला अली से दुश्मनी करे, खून मुस्तफ़ा से, गोश मुस्तफ़ा से, नफ्स मुस्तफ़ा से, मदीनतुल इल्म से दुश्मनी करे, जो मदीनतुल इल्म को गाली दे, जो मदीनतुल दारुल हिकमा की मुखालिफत करे, जो खिलाफत राशिदा को मुनहदिम करे, जो मुसलमानों को दो टुकड़ों में बांट दे जी, जो तलवार की बुनियाद पर हुकूमत हासिल करे, जो अहलुल बैत के चाहने वालों को कत्ल करे, जो नाइंसाफ़ी करे, वो सहाबी नहीं होते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह फरमाया है, अगर आँख खुले है तो समझ लो मरने से पहले यह समझना पड़ेगा, कि मरने के बाद यह समझना काम नहीं आएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि ऐ अली, आपसे मोहब्बत सिर्फ मोमिन ही करेगा और आपसे बौस सिर्फ मुनाफिक ही आपसे बौस करेगा, सिर्फ मुनाफिक ही आपसे बौस करेगा। उसके बावजूद हम अगर कहते फिरते हैं कि नहीं भाई हम सहाबा का अदब करते, साहब नहीं, सहाबा का बिल्कुल अदब करें, आप भी करें, हम भी करें, सब करेंगे सहाबा, हम राफिदी नहीं है, हम सहाबा के गुस्ताख नहीं, हम सारे सहाबा का अदब करते हैं, लेकिन जो सहाबा के दरमियान अब्दुल्लाह इब्ने उबई रहा हो या ज़ुल्हुवैसरा तमीमी रहा हो या इस तरह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद सहाबा पर और अहले बैत पर यकसां जुल्म करने वाला लोग हों, ये सहाबी नहीं होते हैं, ये सहाबी नहीं होते हैं, ये गलत फहमी है, ये गलत फहमी है। बुज़ुर्गों ने लिहाज करके खामोश बैठा था लेकिन लोग समझ लिए कि ये सहाबा है और उनकी तादीम है। नहीं नहीं बाबा, ये सहाबा भी नहीं है, ये तादीम भी नहीं है, ये सहाबा भी नहीं है, ये तादीम भी नहीं है। तादीम अहल बैत की होती है, तादीम सहाबे किराम की होती है, रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिम सलाम जी। ये आप तसव्वुर करें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक हुसैन इब्ने अली, हसन इब्ने अली, मौला अली, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक है। और मुआविया बिन अबी सुफियान की आँखों की ठंडक यजीद है, यजीद है। बहरहाल तो ये इस तरह से जो है मुआविया बिन अबी सुफियान भी बच जाते और अमर बिन आस भी बच जाते हैं, और मौला अली को जो ज़ख़म लगता है वो ज़ख़म क्योंकि सर में होता है और बहुत ज़्यादा वो होता है, गहरा होता है, फिर उन क्या कहते हैं मौला अली को घर में लाया जाता, इमाम हसन भी मौजूद है, इमाम हुसैन भी मौजूद है, सारे लोग मौजूद है, लोग इलाज करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कोई दवा उस वक्त पे काम नहीं आती है। उस वक्त में दोनों हाथ बांध कर ये अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम को बुलाया जाता, मौला अली बिस्तर पर हैं, लोग अतराफ़ में हैं और अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम को लाया जाता है, लाया जाता है, और सामने जब लाया जाता है तो क्या कहते हैं ये लोग काफ़ी गुस्से का इजहार करते हैं। मौला अली फरमाते हैं कि जो है अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम से सवाल किया जाता है, ऐ शकी तूने ऐसा क्यों किया, ऐ शकी तूने ऐसा क्यों किया, क्या मिल गया तुझे जी। तो बोला कि मैंने कसम खाया था कि अपनी इस तलवार से इस ज़ुर्रे ज़मीन के सबसे ख़राब इंसान को मारूंगा, सबसे ख़राब इंसान को मैं मारूंगा जी, शर्रुल खल्क, सअल्तुल्लाह अन युक्तल बिही शर्र, अन यक्तल बिही शर्र खल्क। मैंने दुआ, अब्दुर्रहमान कहता है, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम कहता है कि मैंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह इस तलवार से इस ज़मीन की बदतरीन मखलूक को तो कत्ल करवा दे। तो मौला अली फरमाते हैं कि हाँ, और मैं देख रहा हूँ कि इसी तलवार से तेरी मौत होने वाली है, मैं देख रहा हूँ। उसके बाद इमाम हसन की तरफ पलट कर कहते हैं कि ए बेटा हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी मौजूद है, बड़े ज़िम्मेदार तो इमाम हसन होते हैं, ए बेटा हसन, मैं तुमको नसीहत कर रहा हूँ, अगर मैं ज़िंदा बच गया तो मैं देखूँगा कि इसके साथ क्या करना है जी, तुम मारना नहीं, और अगर मैं मर जाऊं, अगर मैं शहीद हो जाऊं, तो इसको कत्ल करना। अब तसव्वुर करें कि दो तरफ में फ़र्क कैसा है, एक तरफ वार है जो पीछे हिस्से में लगी है जी, पीछे हिस्से में लगी है, और वहाँ पर जो है आँखों के सामने कत्ल करवा दिया गया, अरे ख़त्म करो इसको, ख़त्म, वो भी वादा करके, और एक तरफ मौला अली का इंसाफ है कि सर में ज़ख्म है और दवा कोई काम नहीं कर रही और मरना यकीनी है, इस दुनिया से कूच करना, शहीद होना यकीनी है। उस हालत में भी मौला अली कह रहे हैं कि अगर मैं मर जाऊं, अगर मैं शहीद हो जाऊं, तो इसको कत्ल करना और इसका मुसला नहीं बनाना जी। लोग करते हैं ना ये क्या कहते हैं, ये मारकिन कहते हैं, अक्सर खवारिज करते हैं कि मार देने के बाद फिर लाश को भी क्या कहते हैं, बोटियाँ नोच देना, नाक काट देना, यानी डेड बॉडी का हाल ख़राब करके लटकाना लोगों के सामने, मुसला बनाना। मौला अली फरमाते हैं कि नहीं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से मना करें, क्योंकि लोगों का गुस्सा बहुत ज़्यादा था कि मौला अली को शहीद कर रहा है ये आदमी, इसकी वजह से मौला अली शहीद हो रहे हैं। तो फरमाए कि नहीं, इस पर गुस्सा नहीं निकालना, बस मौत का बदला मौत, क़िसास कर देना, और इसके डेड बॉडी के साथ छेड़छाड़ नहीं करना, इसको ख़राब नहीं करना, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कुत्ते की बॉडी के साथ भी ऐसा करने से मना किया, अल-कल्बुल अकूर, पागल कुत्ता भी अगर मर जाए, कतरने वाला कुत्ता भी अगर मर जाए ना, उसकी बॉडी के साथ भी छेड़छाड़ करने की हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त नहीं, मुर्दे के साथ ऐसा नहीं करते, तो इसके साथ भी तुम ऐसा कुछ नहीं करना, ये अल्फाज कहते हैं। फिर मौला अली अलैहि सलाम वसीयत करते हैं, और आज मैं वसीयत नहीं सुनूंगा, मेरे पास वसीयत है, बड़ी ज़बरदस्त वसीयत है, और इंशाअल्लाह ताला कल देखता हूँ अगर हो सके तो कल वो वसीयत सुनाऊंगा। सभी लोग ये वसीयत सुने मौला अली अलैहि सलाम की विसाल से पहले, कबल विसाल, जो आखिरी वसीयत है आप जो फरमाए हैं, जो नसीहत, और स्पेशली उन्होंने उसके अंदर नाम लेकर सादात-ए-किराम से खिताब किया है,
सारे मशायख ज़ादे जो हैं, बुज़ुर्गों की औलाद जो हैं, जो सादात किराम है, हसनी सादात है, हुसैनी सादात है, आलवी सादात है जी, खानकाह वाले हैं और सैयद लोग हैं, वो इंशाअल्लाह ताला में वो मौला अली अलैहि सलाम की वसीयत अपने इंतकाल कर जाने से, शहीद होने से पहले जो उन्होंने वसीयत और नसीहत की है, मैं इंशाअल्लाह ताला सुनाऊंगा, वो सारे सुने इंशाअल्लाह ताला कल या परसों, कोशिश करता हूँ कि कल ही वो नसीहत और वसीयत आपको सुना दूँ। उसके बाद मौला अली अलैहि सलाम बाज़ रिवायतों में आता है कि फ़मन यअमल मिथक़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिथक़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, कि जो कोई आदमी ज़र्रा बराबर भी खैर करेगा वो उसे क़ियामत के दिन देखेगा, और जो कोई ज़र्रा बराबर शर का काम और बुराई का काम करेगा वो भी क़ियामत के दिन उसे देखेगा। ये क्या कहते हैं, ये सूरह के क़िसार सूरह में जो आखिरी दो आयतें हैं, मौला अली अलैहि सलाम ये दो आयतें पढ़े, उसके बाद वसीयत के बाद और ये दो आयतें पढ़ने के बाद फिर मौला अली अलैहि सलाम की ज़बान पर कोई और लफ्ज़ नहीं आया, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये पढ़ते रहे पढ़ते रहे पढ़ते रहे, यहाँ तक कि 20 रमज़ान गुजरी और 21 रमज़ान की शब लगी है, 21 रमज़ान की शब लगी है, क्या कहते हैं, शब कदर का टाइम था और फजर से पहले का वक्त था, और शब कदर 21वीं शब, और शब कदर के रोज़ शब कदर के वक्त जो है मौला अली अलैहि सलाम इस दुनिया से कूच कर जाते और शहीद हो जाते। लोगों, मैं शुरू में एक हदीस शरीफ सुनाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि इस्लाम बेगानेपन में शुरू हुआ, कि लोग उसे समझ नहीं पाए कि इस्लाम क्या है, सच बात खुली आईने की तरह, सूरज की तरह होते, लेकिन लोग उसे दुश्मनी करते रहे। फिर उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि फिर पलट कर इस्लाम दोबारा क्या कहते हैं बेगाना हो जाएगा, बेगाना हो जाएगा, स्ट्रेंजर हो जाएगा, लोग जानेंगे नहीं उसे क्या है असल इस्लाम। फ़तूबा लिलग़ुरबा, तो स्ट्रेंजर्स से, जो दुनिया जिसको बायकॉट करती है, दुनिया जिसे बेगाना करती है, दुनिया जिससे अलग हो जाती है, कोई उसे जानने को तैयार नहीं होता है, उनके लिए मुबारक हो, मुबारक हो। ये क्या है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी अपनी तहकीक है, ये मेरा अपनी सोच है, ये कोई किताब की बात, कोई किताब में मैं पढ़ा सुनी हुई, किताबें बंद कर देता हूँ, ये सारे किताबें हटा देते हैं, मैं अपनी नज़र से बता रहा हूँ। जब मैं इस्लाम को स्टडी किया, जब मैं पढ़ा, तारीख पढ़ा, हदीस पढ़ा, तफसीर पढ़ा, मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस्लाम गुरबत में शुरू हुआ, जब वादी मक्का में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे ला इलाहा इल्लल्लाह बुलंद किया, कलमा तौहीद जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद किया, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ की तरफ बुलाते तो लोग पत्थर मारते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ की बात करते तो माज़ल्लाह लोग मजनून कहते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजज़ा दिखाते तो लोग जादूगर कहते। अजीब बात थी कि इतने साफ सच और इंसाफ की बात को लोग इस तरह से नकारते थे। फिर उसके बाद जद्दोजहद हुआ, स्ट्रगल हुआ, भूख हुई, प्यास हुई, कत्ल हुआ, शहादत हुई, सब्र हुए, लोग अपने गए, जान गई, माल गई, हिजरतें हुई, फिर अल्लाह तबारक व ताला ताकत दिया, मदीना स्टेट बना और ताकत अल्लाह तबारक व ताला अता किया, और वो ताकत मिलने के बाद फिर खुलफाए राशिदीन का ज़माना, कुव्वत का ज़माना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना, जो सुलह हुदैबिया का ज़माना, कुव्वत का ज़माना, फ़तह खैबर का ज़माना, कुव्वत का ज़माना, क्या कहते हैं फ़तह मक्का का ज़माना, कुव्वत का ज़माना जी, हुनैन का ज़माना, कुव्वत का ज़माना, फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का ज़माना, इतनी बड़ी इस्लामी ताकत, इतनी बड़ी ताकतें, फिर उसके बाद जो है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में तो 55 शहर, 55 अलग अलग छोटे छोटे जो मुल्क होते हैं, 55 ममालिक और 55 जो है सिटीज़ को फतह किया जाता है, बहुत ज़्यादा ताकत का ज़माना, इस्लाम की ताकत का ज़माना कह रहा हूँ मैं जी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना मदीने मुनव्वरा में कुव्वत का ज़माना, इस्लाम की, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का इस्लाम की कुव्वत का ज़माना, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम की कुव्वत का ज़माना, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ज़माना इस्लाम की कुव्वत का ज़माना, मौला अली अलैहिस्सलाम का ज़माना, उनकी खिलाफत का दौर, इस्लाम की कुव्वत का दौर और फितनों का आगाज़, मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत, फिर से इस्लाम स्ट्रेंजर हो गया, इस्लाम फिर से गरीब हो गया। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, दावे के साथ कह रहा हूँ। लोगों, इख्तलाफात सहाबा में होते, आप कहेंगे कि ये कैसा बोल रहे हैं आप, बिलियंस में मुसलमान आज ज़मीन पे, हाँ हाँ मिलियन और बिलियन में मुसलमान है, लेकिन कोई अपने नाम के साथ मुसलमान कहने तैयार नहीं है, कोई अपने नाम के साथ मुसलमान कहने तैयार नहीं, कोई मैं सुन्नी, मैं वहाबी, मैं अहले हदीस, मैं खोजा, मैं भोरा, मैं शिया, मैं इतना अशरी, मैं इमामिया, मैं फ़लानिया, मैं फ़लानिया, मैं फ़लानिया, मैं बरेलवी, मैं अशरफ़ी, मैं निज़ामी, मैं कादरी, मैं चिश्ती जी, भाई बहुत अच्छी बात है, मगर अपनी शिनाख्त इस्लाम, ये जो खुलफाए राशिदीन का दौर था, ये जो खुलफाए राशिदीन का दौर था, ये जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था, इख्तलाफात इसमें भी थे, नज़रियात अलग अलग इसमें भी थे, बड़े उतार चढ़ाव थे, मैं ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, मसाइल में इख्तलाफ था, अकायद में इख्तलाफ था, लेकिन सब एक दूसरे के पीछे नमाज़ पढ़ते थे, सब एक दूसरे से रिश्तेदारी करते थे, कुफार के खिलाफ सब सबका कलमा एक था, सबके मुवाहद थे, कल जसद वाहिद, एक जिस्म की तरह रहते थे, एक बिल्डिंग के ईंटों की तरह रहते थे, जो हर ईंट दूसरे ईंट का सहारा बनती है, उसको सपोर्ट करती है, यशुद्दु बादहु बादा बादा कल बुनियानी, यशुद्दु बादहु बादा की कैफियत थी, ऐसे मजबूती थे, लेकिन जहाँ पर मौला अली शहीद हुए, तो जो उठने वाले कोने कोनों पर जो फितने थे, वो फितने अब जड़ पकड़ लिए थे, बुनियादी तौर पर याद रखे, उस ज़माने से मौला अली की शहादत से लेकर आज तक बुनियादी तौर पर तीन तकसीम हैं,
बुनियादी तौर पर तीन तकसीम है। इन्हीं तकसीमात के अंदर से आप 72 फ़िरके 73 फ़िरके कह लें या जितने आप कहते कह लिए, जितने नाम और तहरीकें और तंजीमें कहें आप, तीन फितने जो है जितने लोग रास्ते से हटे हैं वो तीन फितनों का शिकार है। एक तो अहले हक रहेंगे जो हर ज़माने में रहेंगे, और तीन तबके होंगे। एक होगा वो तबका जो अपने आप को पहले शियाने अली कहा, उस दौर में तो बड़े अच्छे लोग थे, लेकिन बाद में उस नाम को पलट कर मिस यूज़ करते हुए, यानी अली की मोहब्बत गई, सिर्फ सहाबा की मुखालिफत आ गई, हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा के खिलाफ बोलना, उम्मुल मोमिनीन आयशा के खिलाफ बोलना, और सारे सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम के खिलाफ ज़बान दराज़ी करना, और इसको इन्होंने नाम मोहब्बत अली दिया है। नहीं, ये मोहब्बत अली नहीं, ये राफिदियत है, ये राफिदियत है, ये मौला अली अलैहि सलाम की और अहले बैत की मोहब्बत नहीं है, ये राफिदियत है। अहले बैत की मोहब्बत का नाम लेना ताकि सहाबा पर तीर चला सके, सहाबा को तकलीफ, इस ये राफिदियत जड़ पकड़ी मौला अली की शहादत से, मौला अली की शहादत तक की जड़ नहीं पकड़ी थी। इख्तलाफात हुए, ऊंच नीच हुआ, अच्छे लोग भी थे, बुरे लोग भी थे, ये अफकार के लोग थे, लेकिन कोई बाज़ाब्ता फ़िरका नहीं था, मुसलमान फिर भी एक थे। मौला अली की शहादत के साथ ये एक जो है एक आगे चल के ये एक तबका बन गया। फिर उसके मुकाबले में दूसरा एक तबका हुआ नासिबियत। नासिबियत ये है कि जो रास्ता अहले बैत की मदम्मत के लिए और जो रिवायत निकाल सकते हैं, और जो यानी अगर रिवायत अहले बैत की मदम्मत में नहीं निकाल सकते हैं तो अहले बैत के जो दुश्मन है उनकी तारीफ़ करके खुश होना, ये नासिबियत एक बाज़ाब्ता एक क्या कहते हैं पावर में आ गई। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, राफिजियत जड़ पकड़ी, माइनॉरिटी और अपोजिशन में रही है, नासिबियत जड़ पकड़ी, पोजिशन में रही, गवर्नमेंट बनाई और ताकत में रही। नासिबियत और राफिजियत ये दो बुनियादी आइडियोलॉजी बने, बुनियादी आइडियोलॉजी। अपोजिशन में आने वाली और राफिजियत कम तादाद में थी, उनका ये था कि अहले बैत से मोहब्बत करना और मोहब्बत के नाम पर फिर सहाबा के खिलाफ बोलना, गुमराह है, गुमराह है, गुमराह है। जो अल्लाह अल्लाह फी असहाबी, मौला अली ने भी कहा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है, मौला अली ने भी कहा है, अल्लाह अल्लाह फी अस्हाब रसूलिल्लाह, अल्लाह का डर रखो रसूलुल्लाह के सहाबा के मसले में। मौला अली ने भी कहा है, इम्मे अहले बैत ने भी कहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का अदब करना है, वो इंशाल्लाह ताला कभी मौके से सुनाएंगे जी। लेकिन ये इन्होंने मोहब्बत अली और मोहब्बत अहले बैत के नाम पर सहाबा किराम को जरह करना शुरू किया। इधर मुआविया बिन अबी सफियान की हुकूमत में और बनू उमैया के लोगों की जो हुकूमत इस्टेब्लिश हुई उसका बुनियाद ही ये था कि जब तक कोई आदमी मौला अली को गाली नहीं देगा उसको जुमा पढ़ाने की परमिशन नहीं होगी, सस्पेंड कर दिया जाता था। और मेरे पास इसकी दलाइल है, मैं हवा पर नहीं कह रहा हूँ, मेरे पास दलाइल हैं इसके। अहलु सुन्ना वल जमा की किताबें पढ़ते हैं, हमको किसी और जमात की किताबों की ज़रूरत नहीं है। गाली देना लाजिम किया गया था, मौला अली को गाली देना जुमा के खिताब के अंदर, कोई अगर इससे कतराता है तो उसे सस्पेंड कर दिया जाता है। जो ये कहता है कि मौला अली से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मैं बरी हूँ, मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है जी, उसको जिंदा छोड़ा जाता है। और मौला अली के जो साबिका चाहने वाले हैं, अगर उनमें से कोई ये कहता है कि मैं नहीं, मैं मौला अली से ताल्लुक रखता हूँ, उनसे मोहब्बत करता हूँ, मैं उनसे जुदा नहीं हूँ, ये मौला अली की शहादत के बाद, मैं उनसे जुदा नहीं होऊंगा, मेरे दिल में उनकी मोहब्बत और आजमत है, जो कहता उसकी गर्दन मार दी जाती, गर्दन कत्ल होता है। ये नासिबियत की हुकूमत इस्टेब्लिश हुई, एक पोजीशन बना, एक गवर्नमेंट बनी, एक अपोजिशन बनी। गवर्नमेंट नासिबियत की बनी और अपोजिशन राफिजियत का बना, अपोजिशन राफिजियत की तरफ गया। और एक तीसरा ग्रोह जो मारिकीन, हमने बताया है कि एक मारिकीन एक ग्रोह है, खवारिज का ग्रोह, एक नासिबी ग्रोह है, एक राफिजी ग्रोह है, एक खारिजी ग्रोह है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि खारिजी और नासिबी एक ही है, नहीं साहब, खारिजी और नासिबी अलग अलग है। खारिजी और नासिबी आमतौर पर लोग इतने मालूम नहीं रखते, इसलिए बड़े उलमा भी इसको बयान नहीं करते, आमतौर पर खारिजी नासिबी एक ही कहकर बयान कर देते, लेकिन एक नहीं है। खारिजी कौन है? खारिजी वो लोग हैं जो तालिबान है, आज के दौर पर समझाने के लिए मैं ज़रा आसान कर रहा हूँ, आसान कर रहा हूँ आपको समझने के लिए। खारिजी कौन है? तालिबान है, वो अलकायदा है, वो ISIS है जी, वो हरकत शब्बान है जो क्या कहते हैं सूडान वगैरह के, अशबाब है जो सूडान वगैरह में चलती है, वो बोको हराम है जो अफ्रीका में चलती है, वो अबू सयाफ है जो फिलिपाइन में चलती है। ये जो मूवमेंट है जिनका काम बम ब्लास्टिंग करना, मर्डर करना, इस्लाम के नाम पे फसाद मचाना, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये नहीं है इस्लाम, ये क्या है? ये खारिजियत है। इस्लाम का नाम देते हैं, चलती है खारिजियत। और दूसरा ग्रोह है जो राफिदियत, हुब अहले बैत करे। मैं आज अलग ऐलान कर रहा हूँ, मैं जाके मिलकर आया हूँ, इराक में मिला हूँ, ईरान में मिला हूँ, मैं साफ कहा हूँ, फिर हिंदुस्तान के अंदर भी कई उलमा से, शिया उलमा से कहा हूँ कि हुब अहले बैत की बात करो हम आपके साथ है, हुब मौला अली की बात करो हम आपके साथ है। मौला अली के इल्म की शान, फजीलत, उनके शजाअत की शान, उनके तकवा की शान, आप उनके कोई फ़ज़ाइल बयान करें हम आपके साथ हैं। लेकिन मजाल हज़रत अबू बकर उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा के खिलाफ आप ज़बान खोलें, मजाल उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ताहिरा मुतहरा पाकीज़ा ज़ात, हमारी माँ उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के खिलाफ ज़बान खोलेंगे तो फिर हम ज़बान खींचने की इंशाअल्लाह ताला हिम्मत रखते हैं जी। मोहब्बत अहले बैत पे हम इत्तेहाद कर सकते हैं, दुश्मनी सहाबा पे नहीं। सहाबा किराम की जूतियाँ हमारे सरों के ताज है, वो असाबिकून है, वो अव्वलून है, वो रसूलुल्लाह के साथी है, वो रसूलुल्लाह के लिए जान दिए सो, मान दिए सो, अपने क्या कहते हैं अपने घर बार छोड़े सो लोग हैं, वो मामूली बात नहीं है।
सहाबे रुए ज़मीन का कोई वली कामिल, कोई कुतुब गौस भी सहाबे किराम के कदमों के बराबर नहीं हो सकता है। ये हमारा अकीदा है, ये ईमान है, ये हमारा अकीदा और ईमान है। सो राफिदियत हमको हल्की मंजूर नहीं है। हुब अहले बैत की बात करो, मौला अली की मोहब्बत की बात करो, जश्न मौला अली की बात करो, मौला अली पर दुरूद सलाम भेजने की बात करो, मोहब्बत और शान और आज़मत बयान करने की बात करो, हम आपके साथ हैं। हम इमाम हुसैन के चाहने वालों के साथ, इमाम हसन के चाहने वालों के साथ, सईदा फातिमा के चाहने वाले और मौला अली के और अहले बैत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों के साथ हम हैं। मगर राफिदियत नहीं बर्दाश्त होगी। अबू बकर उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की शान में गुस्ताखी और दीगर सहाबा की शान में गुस्ताखी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो दो तबके हो गए, एक राफिजियत की तरफ चले गया, एक फितना जो अपोजिशन बना, और एक नासिबियत की तरफ चला गया जो गवर्नमेंट बनाया और पावर में रहा उस वक्त, और तीसरा ग्रोह खारिजियत की तरफ चला गया जो इनको भी काफिर बोलता है, उनको भी काफिर बोलता, अपनी एक आइडियोलॉजी बना लेता है, छोटा इतना इस्लाम का एक आइडियोलॉजी बना लेता है कि दाढ़ी रखना है, जो दाढ़ी नहीं रखा उसके मुंह पे तेजाब डाल दो, जो औरत नकाब नहीं लगाए उसके मुंह पे तेजाब डाल दो, जो नमाज को नहीं आया उसको बाजार में लिटा कर मारो, उसको बाजार में लिटा कर मारो, फिर जो लगा उनको कि भाई ये दरगाह को जाना शिर्क है, तो अगर आपको शिर्क लग गया तो ले आके वहाँ बम ब्लास्ट कर देते हैं, चाहे बड़े मरे, औरत मरे, बच्चे मरे, बाजारों में बम ब्लास्ट कर देंगे, कुफार में बम ब्लास्ट कर देंगे, मुसलमानों में बम ब्लास्ट कर देंगे। ये खारिजियत है। और ये तीनों आइडियालॉजी मौला अली की शहादत के साथ स्टेबल हो गए, मजबूत हो गए, तीनों आइडियालॉजीज मजबूत हो गए, क्योंकि मौला अली अलैहिस्सलाम कामिउल बिदअ थे। मौला अली अलैहिस्सलाम के रहते पर علي مع القرآن والقرآن مع علي ولن يتفرقا، قرآن علي کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے، اور یہ دونوں کبھی جدا نہیں ہوں گے، یہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگ کتنے بھی گروہ بناتے جاتے، مسلمان پلٹ کے دیکھتے کہ علی کدھر ہے، علی جدھر ہے قرآن ادھر ہے، سمجھ میں آ رہی بات، علی جدھر ہے۔ تو لوگ بھٹکتے نہیں تھے، گروہ ضرور بنتا تھا، لیکن مولا علی کے رہتے پر لوگ کو پتا تھا کہ ہدایت کس طرف ہے۔ कोई कितनी मुखालिफत कर ले, कोई कितना ग्रोह बना ले, कोई कितनी जमात बना ले, लेकिन ग्रोह बनाने वाले को भी और आमत उन्नास को भी पता रहता था कि अली जिधर है हक, अली मा अल हक वल हक मा अली वलन यतफर्रका। और एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हक अली के साथ है, अली हक के साथ है, और ये दोनों कभी जुदा नहीं होंगे। तो मौला अली जब तक बकायदे हयात, इस ज़ाहरी हयात में जब तक जिंदा थे, तो मौला अली के रहते पर इस्लाम पहचाना जाता था। देखो इस्लाम क्या है, ये अली की तरफ देखो, जो अली कर रहे हैं वही इस्लाम है, जो अली कह रहे हैं वही इस्लाम है, जो अली के साथ है वही मुसलमान है, जो अली के क्या कहते हैं, जो मौला अली की तालीमात पर अमल कर रहे हैं, जो मौला अली तालीमात दे रहे हैं यही तालीमात इस्लाम है, ये तय था। लेकिन मौला अली की शहादत के साथ हर फिरके ने अपने आप को मुसलमान कहा, हर मौलवी ने अपने आप को मुसलमान कहा, हर मुल्ला ने अपने आप को मुसलमान, फिर उसके बाद पार्लियामेंट बिकी, एमपी बिका, फिर उसके बाद क्या कहते हैं, मौला अली की शहादत के बाद फिर मिंबर बिके, मेहराब बिके, रावी हदीस भी बिके जी, वाइज भी बिका, मुल्ला भी बिका, मुत्तकी भी बिका, कुरान पढ़ने वाला भी बिका, हदीस बयान करने वाला भी बिका। फिर उसके बाद अब ज़माने को तश्वीश है कि कौन हक़ पे है और कौन हक़ पे नहीं है। याद रखो, हक़ पे वही है जो मौला अली की तअज़ीम करता हो सहाबा के अदब के साथ। याद रखो, आप लोग को मैं बता रहा हूँ कौन हक़ पर है, जो मौला अली की तअज़ीम करता हो अदब सहाबा मलहूज रखते हुए। जो सहाबा का अदब नहीं करता या मौला अली की तादीम नहीं करता, वो रास्ते से भटका हुआ है। और मौला अली की शान में जैसा कि इमाम नसाई ने बयान किया है, फिर इमाम अहमद इब्ने हम्बल रज़ियल्लाहु ताला से किसी ने पूछा कि ये लोग मौला अली के ख़िलाफ़ क्यों बोलते हैं जी, ये क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, ये अमीर मुआविया के फ़ज़ाइल क्यों बयान करते हैं। तो हज़रत इमाम अहमद इब्ने हम्बल रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, और दीगर इमाम ने ये बात लिखा है, अभी तहकीक ये बात साबित है कि मुखालिफान मौला अली, जो मौला अली की शान को कम बताना चाहते हैं, मौला अली की शान में नक्स निकालना, कमज़ोरी निकालना चाहते हैं, इन्होंने बहुत मेहनत की है कि मौला अली की शान में कोई तो गलती निकालेंगे, उनका कोई डिसीशन गलत बताएंगे, उनकी शान में कोई गलती बताएंगे, उनके तक्वा में कहीं कमी, शुजाअत में कमी, इल्म में कमी, नसब में कमी, कोई एक चीज़ तो मौला अली के अंदर कमज़ोरी निकालेंगे, हम ऐब निकालने की कोशिश करेंगे। जब वो ढूंढ ढूंढ कर थक गए और अली की ज़ात में कोई कमी अल्लाह ने रखा ही नहीं है, महफूज ज़ात थी, महफूज ज़ात थी, तरबियत मुस्तफ़ा थी जी, लहम का लहमी वदम का दमी फरमाए, तेरा गोश्त मेरा गोश्त, तेरा खून मेरा खून जी, रजुल उनका नफसी, मेरे जैसा आदमी है अली, अली हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, अली मेरे जैसा आदमी है, मेरी जान है अली, जब फरमा रहे हैं तो वो जान मुस्तफ़ा, नफ्स मुस्तफ़ा, लहम मुस्तफ़ा और दम मुस्तफ़ा जी, अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम, उनके अंदर उन्होंने गलती नहीं पाई। दुश्मन तलाश करे, जब उनको गलती नहीं मिली तो उन्होंने क्या किया, पलट गए और देखे कि अली से दुश्मनी किसने किया, अली को किसने गाली दिया, अली के ख़िलाफ़ मिंबरों पर किसने गालियाँ दिलवाई, अली के नाम लेने वालों को किसने कत्ल किया, जो अली का दुश्मन था उसके फ़ज़ाइल घड़ दिए और उसकी शान बयान करना शुरू कर दिए, ये फजीलत वो फजीलत है मेरे भाई, अल्लाह से डरो। अल्लाह ताला फरमाता है वला तरकनू इलल लदीन ज़लमू फतमस्सकुमुन नार, अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़ालिम की तरफ अपना झुकाव मत रखो। देखो एक ज़ालिम है, एक मज़लूम है, अली मज़लूम है और उनके मुखालिफ जो है ना जंगे सिफीन वाले, वो ज़ालिम है, ज़ालिम है। अल्लाह ताला फरमाता है कि कभी अपना झुकाव ज़ालिम की तरफ मत रखो, आग लग जाएगी तुम्हें।
फतमस्सकुम النار, तुमको जहन्नम की आग लगेगी, जहन्नम की आग से बचाओ अपने आप को, जहन्नम की आग से दुश्मनान मौला अली। हुदू आप कहेंगे कि लोग कहते हैं नहीं नहीं वो भी सहाबा, नहीं नहीं वो सहाबा नहीं थे, हम नहीं मानते उनको सहाबा। हुदू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपसे बग़्ज़ रखेगा सिर्फ मुनाफिक, सिर्फ मुनाफिक। तो हमारा मौक़िफ़ इसमें साफ़ है, हम सहाबे किराम की बेअदबी नहीं, सहाबे किराम की जूतियाँ अपने सरों पर रखने वाले हैं, उनके नाम अपने मिंबरों में हराम में लेने वाले हैं, उनकी फ़ज़ाइल पर कुतुब लिखने वाले हैं, उनके शान में हम जलसे करने वाले हैं सहाबे किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम। उठा कर देखो जितने खिताबात मेरे फ़ज़ाइल सहाबा और फ़ज़ाइल शेखैन हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हुम में जितने लंबे लंबे खिताबात मुदल्लल खिताबात कसरत से मेरे हैं, दुनिया में बहुत कम लोगों के उतने खिताबात हैं, हम अज़मत सहाबा वाले। लेकिन जो सहाबा के नाम पर मुनाफिक घुस गए हैं, हम उनको सहाबी नहीं मानते, वो सहाबी नहीं है, वो कातिल मौला अली है जी, सॉरी वो कातिल अहले बैत है, वो ज़ालिम अहले बैत है जी, वो ज़ालिम अहले बैत है, वो जुल्म करने वाले हैं, वो ज़ालिम सहाबा पर जुल्म करने वाले हैं, वो सहाबा पर जुल्म करने वाले, अहले बैत पर जुल्म करने वाले, वो निफाक। उनकी ज़िंदगियाँ पढ़ लो, मैं लोगों को नसीहत करता हूँ पढ़ो मौला अली से जो दुश्मनी किए थे वो लोगों की ज़िंदगियाँ पढ़ो, उनकी नमाज कैसी थी, उनका रोज़ा कैसा था, पढ़ो तुमको पता चलेगा। बहरहाल लोगों जितने फ़िरक़े बन रहे हैं ना उसके तीन कान हैं, कान कहते हैं ना उर्दू ज़बान में, काम कहते हैं कोयले की कान, सोने की कान, यानी ज़मीन में से जहाँ से सोना निकलता है, जहाँ से वो निकलता है, ये तीन कान है बस। एक राफिदियत है, एक नासिबियत है, राफिदियत बुग़्ज़ सहाबा और नासिबियत बुग़्ज़ अहले बैत, और तीसरा खारिजियत, अपने अलावा किसी को मुस्लिम समझना नहीं और सबको कत्ल कर देना। इससे बचना चाहिए, मौला अली की मोहब्बत को दिल में बिठाओ, सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम की फ़ज़ाइल को मानो, अदब करो, अहले बैत की तज़ीम और तकरीम करो, उनकी शान आज़मत बयान करो। और मौला अली के आज विसाल के दिन मैं बता रहा हूँ कि इस्लाम उसके बाद से फिर स्ट्रेंजर हो गया, इस्लाम फिर से गरीब हो गया। आज आदमी अपने जमात और फिरके की खिदमत करता है इस्लाम के नाम पे, कोई जी उसके पीछे नमाज नहीं होती, इसके पीछे नमाज, उस मस्जिद में नमाज नहीं होती, इस नमाज नहीं होता, उन काफिर इन काफिर, नहीं साहब, अबू बकर उमर उस्मान अली रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन इनके ज़माने में ये नहीं था, इनके ज़माने में नहीं, सब कलमा पढ़ने वाले एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ते थे, सब कलमा पढ़ने वाले एक दूसरे से गले मिलते थे, इख्तलाफात भी होते थे, रिश्तेदारियाँ भी होते थे, झगड़े भी होते थे, मुशावरत भी होती थी जी, लड़ाइयाँ भी होती थी, मोहब्बत भी बरकरार थी, शदीद तरीन इख्तलाफात भी होते थे, लेकिन कुफार के मुकाबले में सिर्फ एक कलमे वाले जी एक ज़बान होकर रहते थे, कल जसद वाहिद रहते थे, वो था असल इस्लाम। आज इस्लाम नहीं, आज आपको फ़िरका मिलेगा, आज आज उलमा के पास जाएँ, जमातों में जाएँ, तंजीमों में जाएँ, मूवमेंट्स में जाएँ जी, बड़े बड़े तहरीकें और ऑर्गेनाइजेशंस में जाएँ, इल्ला माशाल्लाह चंद लोग हैं, हर वक्त अल्लाह वाले ऐसे रहेंगे जी, मगर मेजॉरिटी आज अपने फ़िरके के लिए, अपने जमात के लिए, अपने मदरसे के लिए, अपने सिलसिले के लिए काम करेंगे इस्लाम के नाम पर। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो कलमे की कुव्वत है, ये जो इस्लाम की ताकत है, ये जो इस्लाम का इत्तेहाद है, ये आज ख़त्म हो गया, इस्लाम फिर से गरीब हो गया, इस्लाम फिर से मौला अली की शहादत के साथ बेगाना हो गया। इंशाअल्लाह ताला कल या परसों मैं देखता हूँ जैसा मौका होता, मौला अली अलैहिस्सलाम की जो वसीयत है, एक पेज की वसीयत है, इंशाअल्लाह ताला कोशिश करता हूँ कि कल सुनाऊँ। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि मौला रब्बे कदीर हमको मौला अली अलैहिस्सलाम के फैज़ान हम पर उनको उनके फैज़ान से हमको मालामाल फरमा, उनके अनवार से हमको मुज़य्यन फरमा, रोशन कर दे। मौला अली अलैहिस्सलाम के फैज़ इल्म हमको अता फरमा, फैज़ शजाअत अता फरमा, फैज़ विलायत का हिस्सा अता फरमा। मौला अली के ज़ुमरे में हमको उठा, मौला अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत और सहाबे किराम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुमरे में हमको इस दुनिया में जीने की तौफीक अता फरमा, और उन्हीं के ज़ुमरे में कल क़ियामत के दिन मौला हमको खड़ा करना, उन्हीं का चाहने वाला, उन्हीं का अदब करने वाला, उन्हीं का नाम लेवा हमको बना दे। मौला रब्बे करीम सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा, अच्छे और बुरे को समझने की तौफीक अता फरमा, झगड़े करके अपनी बात साबित करने नहीं, हक को तलाश करने, हक को अपनाने और हक के पीछे चलने वाला हमको बना। वसल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़ी सैयदिना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन, अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।